हर तरफ नेकी की दावत आम हो, हर तरफ नेकी की दावत आम हो। नेक हो उम्मत है नानाए हुसैन। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। بسم الله الرحمن الرحيم إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون وحور عين كأمثال المكنون جزاء بما
صدق الله العظيم. فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، نیت المؤمن خیر من عملہ، یعنی مسلمان کی نیت اس کے عمل سے بہتر ہے. میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، اچھی نیت نہ ہو تو عمل کا ثواب نہیں ملتا. اس لیے میں نیت کرتا ہوں کہ اللہ عز و جل کی رضا پانے اور ثواب کمانے کے لیے نعت شریف پڑھوں گا انشاءاللہ. آپ بھی نیت کیجئے کہ حصول ثواب کی خاطر جتنا ہو سکا تعظیم مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے لیے نگاہیں نیچی کیے دو زانو بیٹھ کر، جس طرح ہم نماز میں التحیات میں بیٹھتے ہیں، اسے دو زانو بیٹھنا کہتے ہیں. تو تعظیم مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی نیت سے ہو سکے تو دو زانو بیٹھ کر، گنبد خضرا کا تصور باندھ کر، نہایت توجہ کے ساتھ اپنے بس میں ہوا اور دل میں خلوص پایا تو عشق رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم میں ڈوب کر روتے ہوئے، یا اخلاص کے ساتھ رونے والوں سے مشابہت کی نیت سے رونے جیسی صورت بنائے نعت شریف پڑھوں گا اور سنوں گا انشاءاللہ عز و جل. صلو علی الحبیب سیدی اعلی حضرت، عظیم البرکت، عظیم المرتبت، پروانہ شمع رسالت، مجدد دین و ملت، حامی سنت، ماحی بدعت، عالم شریعت، پیر طریقت، باعث خیر و برکت، الحافظ، القاری، الامام احمد رضا خان علیہ رحمۃ الرحمن کا بہت ہی پیارا کلام ہے، اور اس میں انشاءاللہ عز و جل ہم ساتھ ہی ساتھ درود پاک کی برکتیں بھی حاصل کریں گے. درود در نعت انشاءاللہ مل جل کر پڑھیں گے. صلی اللہ علی محمد، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علی محمد، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ محمد، صلی اللہ. وہ کمال حسن حضور ہے، وہ کمال حسن حضور ہے کہ گمان نقص جہاں نہیں، کہ گمان نقص جہاں نہیں. یہی پھول خار سے دور ہے، یہی پھول خار سے دور ہے، یہی شمع ہے کہ دھواں نہیں. پڑھو صلی اللہ علی محمد، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علی محمد، صلی اللہ. میں نثار تیرے کلام پر، میں نثار تیرے کلام پر، ملی یوں تو کس کو زبان نہیں، ملی یوں تو کس کو زبان نہیں. وہ سخن ہے جس میں سخن نہ ہو، وہ سخن ہے جس میں سخن نہ ہو، وہ بیان ہے جس کا بیان نہیں. صلی اللہ علی محمد، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علی محمد،
sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala muhammad sallallahu wahi la नशीं हुए वो नबी है जिसके है ये मका वो नबी है जिसके है ये मका वो खुदा है जिसका मका नहीं सल्लल्लाहु अला मुहम्मद sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala muhammad sallallahu mere aqa sallallahu taala alaihi wasallam ki miraj sharif ka zikr ala hazrat yun farmate hain sare arsh par hai teri guzar aqa sare arsh par पर है तेरी नजर मलकूतो मुल्क में कोई शै मलकूतो मुल्क में कोई शै नहीं वो जो तुझ पे या नहीं पढ़ो सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अला करूं तेरे नाम पे जाफिदा आका करूं तेरे नाम पे जाफिदा ना बस एक जा दो जाफिदा करूं तेरे नाम पे जाफिदा से के जा दो जहां फिदा दो जहां से भी नहीं जी भरा दो जहां से भी नहीं जी भरा करूं क्या करोड़ों जहां नहीं सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करो मद है अहले दुवल sallallahu ala muhammad sallallahu alaihi wasallam wo kamal e husn e huzur hai ke gumaan e naqs jahan nahi yahi phool khar se dur sallallahu ala muhammad sallallahu alaihi wasallam alhamdulillahirabbil alamin
والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وصحابك يا نور الله وعلى آلك وصحابك يا نور الله मीठे मीठे और प्यारे प्यारे इस्लामी भाइयों और मदनी चैनल के नाज़रीन, इस वक्त मेरे हाथ में रिसाला है जोशे ईमानी, जो के हमारे कोई फखरुद्दीन अत्तारी हैं, इनकी तरफ से अबू अत्तार और उम्मे अत्तार के इसाले सवाब के लिए रिसाला इन्होंने शाये करवाया है। ये भी एक हमारा दावत इस्लामी का यूँ समझिए कि खैर ख्वाही उम्मत के तहत एक मदनी काम है कि अगर आप चाहें तो अपने अजीज़ों के लिए, तो इन्होंने अमीर अल सुन्नत के वालिदैन के इसाले सवाब के लिए ये रिसाला छपवाए और फिर लंगर करते हैं, तो ये मेरे हाथ में है। आप भी चाहें तो मक्तदुल मदीना से राबता कर सकते हैं इस साले सवाब वाले रिसालों की इशाद के लिए। चुनाचे इस रिसाले में दुरूद शरीफ की फजीलत कुछ यूं लिखी है कि सादतु दारैन में है एक हज़रत सैयदना इब्राहिम बिन अली बिन अतिया रहमतुल्लाही ताला अलैह फरमाते हैं, मैंने ख्वाब में सरकार मदीना सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम का दीदार किया। तो अर्ज़ की, आका आपकी शफाअत का तलबगार हूँ। इरशाद फरमाया, अक्सर मिनस सलाती अलैया, यानी मुझ पर कसरत के साथ दुरूद पाक पढ़ा करो। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। अल्लाह की रिजा पाने और सवाब बढ़ाने के लिए आइए पहले कुछ अच्छी अच्छी नियतें करते हैं। अव्वल ताखिर मदनी मुकालमे में शरीक रहने की भी नियत की जा सकती है। हस्ब हाल नियतें करें, जिसकी जैसी नियत बनती है वो करते चले जाएं। मोबाइल फ़ोन का इस्तेमाल अव्वल ताखिर नहीं करेंगे। हस्ब मौका अज़्ज़ वजल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम रदियल्लाहु ताला अन्हु रहमतुल्लाह ताला अलैह कहेंगे। हमारे जो मदनी चैनल के नाज़रीन होते हैं, ये उमूमन बड़ी अफरा तफरी में चैनल देखते हैं, एक तादाद है। आज का ये सिलसिला मेरे अपने पॉइंट ऑफ व्यू के साथ मैं अर्ज़ कर रहा हूँ, अपना नुक्ता नज़र के साथ अर्ज कर रहा हूँ। निकी की दावत की धुमे मचाने और इस्लाह उम्मत के लिए जज्बा पाने का शायद बेहतरीन ज़रिया बन सकता है। कुछ अच्छी अच्छी नीयतों के साथ ये सिलसिला करने की कोशिश की जा रही है और उम्मीद करता हूँ कि दुनिया भर में बहुत सारे ज़िम्मेदार इस्लामी भाई इजतमाई तौर पर हमारे मदनी मुकालमे में आज शरीक होंगे, क्योंकि अमीर अहले सुन्नत साउथ अफ्रीका गए थे। तो इनके सफ़र से मुतालिक आज हमारे पास ढेर सारे वीडियोस हैं और फिर उन पर की जाने वाले मदनी फूलों का तबादला और उसके साथ साथ आपकी कॉल्स माशाअल्लाह जो शायद तसलसल के साथ आ सकती हैं और उसके साथ साथ साउथ अफ्रीका वालों के वीडियो क्लिप्स
उसके साथ साथ उलमाए अहले सुन्नत के तासुरात, फिर वो मकतूब जो अमीर अहले सुन्नत ने पिछले दिनों साउथ अफ्रीका के तमाम इस्लामी भाइयों के लिए लिखा, वो मकतूब साउथ अफ्रीका से ही पढ़ा जाएगा, उर्दू में भी और इंग्लिश में भी इंशाल्लाह। इसका भी कोशिश की है, एहतमाम किया जाए। तो तवज्जो के साथ अगर आप इस सिलसिले में शामिल रहेंगे तो उम्मीद करता हूं कि ढेरों ढेर भलाइयां पाई जा सकती हैं इंशाल्लाह। तो ये अच्छी अच्छी नीयतें कर लीजिए। नीस में भी नीयत करता हूं एलाए कलिमतुल हक, यानी अल्लाह ताला का कलीमा बुलंद करूंगा, हस्बे मौका नेकी की दावत दूंगा, बुराई से मना करूंगा, दावत इस्लामी के जुमला मदनी काम बशुमुल मदनी काफिला मदनी इनामात वगैरह की रगबत दिलाऊंगा, मुस्कुराने वाली अदाए मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की अदा को अदा करने की कोशिश करता रहूँगा। खैरुन नासी मई अनफ़ुन नास, तुम्हें से बेहतर हो जो दूसरों को नफ़ा पहुँचाए, बल्लिगु अन्नी वलो आया, पहुँचा दो मेरी तरफ से अगरचे एक ही आयत हो, और अद्दीन नसीहा, दीन खैर खाई का नाम है, इन मदनी फूलों पर अमल करने की भी कोशिश करूँगा। अगर अंग्रेज़ी अल्फाज या अशार वगैरह की कोई तरकीब बनी तो दिल के इखलास पर तवज्जो करूँगा, अगर इखलास ना पाया तो बोलने से बचने की कोशिश करूँगा, निगाहें नीची रखने की आदत बनाने के लिए कोशिश करूँगा कि दौरान सिलसिला हत्तल इमकान निगाहें नीची रखूँ, कहाका लगाने और लगवाने से बचूँगा, मुस्कराने का सिलसिला जारी रहेगा। क्यों ना मुस्कुरा, आज मेरे पापा पापा होंगे इंशाल्लाह। صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد وعلى اله وصحبه। मेरे हाथ में इस वक्त किताब नेकी की दावत है और इसके सफहा नंबर यानी पेज नंबर 151 पर एक हदीस पाक नकल की गई है कि साहिब कुरान मुबीन महबूब रब्बुल आलमीन जनाब सादिक अमीन सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम एक मरतबा मिंबर अकदस पर जलवा फरमाते कि एक सहाबी ने अर्ज की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, लोगों में सबसे अच्छा कौन है? फरमाया, लोगों में से वो शख्स सबसे अच्छा है जो कसरत से कुरान करीम की तिलावत करे, ज्यादा मुत्तकी हो, सबसे ज्यादा नेकी का हुक्म देने और बुराई से मना करने वाला हो, और सबसे ज्यादा सिला रहमी यानी रिश्तेदारों के साथ अच्छा बर्ताव करने वाला हो। तो मेरे मीठे मीठे और प्यारे प्यारे इस्लामी भाइयों और मदनी चैनल के नाजरीन, नेकी की दावत की तो क्या शान है, हज़रत सैयदना काबुल अहबार रदी अल्लाह ताला अन्हु का इरशाद है, जन्नतुल फिरदौस खास उस शख्स के लिए है जो अम्र बिल मारूफ व नहीं अनिल मुनकर, यानी नेकी का हुक्म करे और बुराई से मना करे। तो अल्लाह ताला हमें कसरत के साथ नेकी की दावत देने की तौफीक अता फरमाए, बुराई से बचाने के अल्लाह ताला में तौफीक अता फरमाए। बात है सफर अमीर अहले सुन्नत की और वो भी साउथ अफ्रीका के लिए नेकी जी। जब ना ये सफ़र के हवाले से इत्तलात मिली और कुछ मालूमात मिली मुख्तलिफ़ ज़राए से, तो जहन जो है वो ज़ाहिर तखय्युल मुतहर्रिक होता है, वैसे ही तखय्युल ने घूमा रहे ख्यालों में रहने वाला है, थोड़ा मसला है। तो वो अल्लाह ताला आपको बरकत अज़मत दे, माशाअल्लाह रहमत। बहरहाल तो जहन मुतहरक हुआ, तखय्युल मुतहरक हुआ, और वो ख्यालों ही ख्यालों में मुझे जबलपुर शरीफ और वो आला हज़रत का सफ़र मुबारक, और फिर जो उस आला हज़रत के सफ़र मुबारक में जो नेकी की दावत की अजीम शान जो उसका काम हुआ और जो अल्हम्दुलिल्लाह इतने बड़े पैमाने पर उसकी तरकीबें बनी, वो जहन में मनाजिर फिरने लगे। फिर सूफिया किराम के जो सफ़रनामे हैं उस तरफ जहन गया, फिर वो यानी कि ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह ताला अलैह का अपने पीर साहब के साथ सफ़र करना और जगह जगह मुल्कों मुल्कों घूमना, और उनका वो मंज़र देखे थे असल में, आपने तकिया उठाया हुआ है और ये उठाया हुआ है, तो वो
फिर रहा था जहन में, तो वो अंगीठी जो है चूल्हा लेकर हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह ताला अलैह सर पर उठाए उठाए फिरते थे। गालिबन 20 साल या 19 साल इसी तरह अपनी पीर व मुर्शिद की सोहबत में उन्होंने गुजारे। और फिर लिखा है लिखने वालों ने, तस्किरा निगारों ने, कि इनके जो पीर साहब ने फिर इन्हें वो नेमत अता फरमाई कि क्या ही कहने उसको। और फिर यानी हज़रत मुफ्ती अहमद यार ख़ान नईमी रहमतुल्लाह ताला हमारे रुकने शूरा सैयद इब्राहिम बापू, इन्होंने इनके सफ़रनामे की तरफ मेरी तवज्जो करवाई थी कि इनका भी मदीने शरीफ के का जो सफ़र हुआ इस पर भी इन्होंने सफ़रनामा लिखा है। और इस तरह का इन्होंने नक्शा खींचा था कि दिल में पढ़ने का शौक़ पैदा कर दिया कि इसको पढ़ लेना चाहिए। फिर वो भी मतलब याद आने लगा और उसकी भी जो कुछ मंदरजात हैं वो हल्के हल्के जहन में वो पर्दा मतलब स्क्रीन पर आएँ और गायब हो जाएँ। तो ये अल्हम्दुलिल्लाह इससे ये समझ में आया कि नेकी की दावत के लिए, दीन इस्लाम की खिदमत के लिए, सुन्नतों की तरवीज व इशाअत के लिए सफ़र करना ये अल्हम्दुलिल्लाह असलाफ़े किराम का मामूल है। पीर व मुर्शिद अपने इस तरह से मुरीदीन के पास मुख्तलिफ़ इलाकों में जाना, मुफ्ती आज़म हिंद अलैह रहमा के हमें सफ़र मिलते हैं, मौलाना हामिद रज़ा ख़ान रहमतुल्लाह ताला अलैह के सफ़र मिलते हैं, मुफ्ती आज़म हिंद मादरज़ाद वली हैं, और इस तरह और भी मतलब हमारे बुजुर्ग आला हज़रत के खुलफा में हमें इस तरह की सफ़र की कंडीशंस नज़र आती हैं। तो और वो अपने मुरीदीन के पास जाकर उन्हें नवाजना, उन्हें अताएँ और उन पर नवाजिशात की बारिशें, फिर ख़ास मुरीदीन का उनके साथ होना, उनकी तरबियतें, उनकी अकीदतें, तो ये मेकैनिज़म तो हमें सूफिया किराम में, औलिया किराम में बहुत पहले से चलता हुआ हमें ये नज़र आता है। तो जी हाँ माशा अल्लाह ताला, तो मुझे तो ये उसी का रंग, उसी का वही ढंग नज़र आता है। और गए तो आप हैं, पता नहीं क्या देखा होगा, क्या पाया होगा, और कुछ डिफरेंट एक्सपीरियंस ही लगा सफर। तो ये तो भैया देखने वाला जाने और दिखाने वाला जाने। हम देखा क्या था, दिखाएंगे इंशाल्लाह। जमाना तरक्की कर गया है, पहले लिखा जाता था, पहले लिखा जाता था, क्या अब दिखाया जाता है। सुभान अल्लाह। ये भी अल्हम्दुलिल्लाह, और ये भी मदीना मदीना के ये भी मुरीदों की और औलिया किराम की रिवायतों में है। हम देखें इनके अंदाज में है कि आप इतफाक़ ही करेंगे सारे कि मुरीदीन जो थे, मुरीदान ख़ास नबी, बल्कि इस तरह से अपने पीरान उज़्ज़ाम के मलफूजात जो हैं उन्हें नकल करने, महफूज करने की तरकीबें बनाई, आगे उम्मत तक पहुँचाने की जो है वो अंदाज इख्तियार किया। तो ये तो बहुत बड़ी सआदत की बात है कि अमीर अहले सुन्नत जो हम, अगर मदनी चैनल ना होता तो अल्लाह ये सिर्फ बातें हम सुन ही रहे होते, देखेंगे इंशाल्लाह। ये भी अंदाज है ना, देखे ना, ये भी उनकी औलिया किराम के मलफूजात को, बुजुर्गों के मलफूजात को महफूज करने का, फिर उनकी तरवीज व इशाअत का। पहले वो यानी कोई वक्त तो वो भी होता होगा ना जब कागज़ नहीं होता होगा, तो वो हड्डियों पर और इस तरह से दीगर अंदाज से लिखते होंगे। फिर जब कागज़ इन्वेंट हुआ, वो ईजाद हुआ, तो कागज़ पर बुजुर्गों के जो है वो मलफूजात, उसकी तरवीज व इशाअत की तरकीब बना ली गई। तो अब जब ये इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की तरकीब हो गई है, तो दीवानों ने इसको भी नहीं छोड़ा, और इस तरह से औलिया किराम का फैज़ अल्हम्दुलिल्लाह है। ये जब तक ये मीडिया की सहूलत रहेगी, उम्मत मुस्तफीद होती रहेगी इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह। तो यानी एक्सपीरियंसेस तो ज़ाहिर है आपके डिफरेंट हुए होंगे, बल्कि गए तो आप पहले भी हैं कई दफ़ा मुल्कों में, पहले का जाना और था, आपका जाना और है, लगा मुझे ऐसा, आपको लगा? जब सोबत बदलती है तो जहन बदलता है, तजर्बात बदलते हैं, सीखने सिखाने का माहौल बदलता है। मदीना मदीना ज़ाहिर है कि जब अल्लाह तबारक व ताला के किसी नेक बंदे के साथ और जिनसे हमारी मोहब्बतें, अकीदतें सही और हमारे रूहानी मामलात ठीक है मुनसलिक हों, फिर हम सिर्फ इनकी रूहानियत के नहीं, मैं अपनी जाती बात कर रहा हूँ, जी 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 जी, मैं सिर्फ अमीले सुन्नत की रूहानियत का नहीं, इनकी अक्ल व दानिशमंदी का भी कायल हूँ। मदीना मदीना माशाल्लाह, हकीम साहिब, यानी चाहे आप रूहानी हवाले से लें या मादी हवाले से लें, मैं दोनों तरफ इनको कामिल पाता हूँ। एक अपनी अकीदत का, अपनी मोहब्बत का भी इसको अंदाज कह सकते हैं, और अपने तजर्बात भी कह सकते हैं, अपने मुशाहदे भी कह सकते हैं, कि जिस तरह इनका कामों में परफेक्शन पाया जाता है, एक किसी काम को करने का एक वो मुकम्मल तरीक़ेकार अगर वो देखा जाता है, तो ज़ाहिर है कि एक शख्स की गुफ्तगू में, उसकी बातों में, उसके चढ़ने उतरने में बड़े बड़े पढ़े लिखे लोग सफ़र करते हैं, लेकिन इनके सफ़र करने के अंदाज़ में जो जिस मैनर्स को और जिस अकली तकाज़ों को मैं महसूस करता हूँ,
डेफिनेटली कि वो अगर पढ़े लिखे कहलाने वाले लोग अगर सफ़र करें तो उनको पता चले कि सफ़र करने के अकली तकाजे क्या होते हैं। अकली तकाजे इवन के जो मील आती हैं जहाज़ के अंदर खाने की, जी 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 जी, वो खाया कैसे जाता है तो जहाज़ में होते हैं, जैसे वजू खाने में बैठो तो दो आदमी इधर वजू करे तो पता चल जाता है कि कौन कैसे वजू कर रहा है। सही है। तो जब जहाज़ में खाने बैठो तो भी समझ पड़ जाती है कि यार कौन कैसे खा रहा है। सही है। तो यूँ झांकने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ती क्योंकि लगे इतने करीब हुए हैं कि कोई मसला ही नहीं है झांकने का, बल्कि झांकने से बचते हैं तो तकिया बीच में रखो। ठीक। तो यूँ तो ये अंदाज़ हो जाते हैं। तो बहुत सारे ऐसे तौर तरीके, मैनर्स, आदत और अतवार देखी जाती हैं शब रोज़, चाहे वो सफ़र हो या ना हो, जिसमें अमीर सुन्नत का अपनी अकली सलाहियतों का जो इस्तेमाल है। एक तो रूहानी सलाहियतें होती हैं, एक स्पिरिचुअलिटी नाम की भी एक चीज़ होती है, मगर एक लॉजिक्स होती हैं। तो वो उनको जब देखते हैं तो बिल्कुल मैं इस बात का कायल हूँ, और इसमें कोई भी आकर कोई कलाम कर सकता है मुझसे, इंशाल्लाह ताला मैं बात करूँगा, अल्लाह की रहमत शामिल रही तो समझ में आ जाएगी उसकी इंशाल्लाह। तो ये सारी चीज़ें तो डेफिनेटली जब ऐसी किसी शख्सियत के साथ आपको सफ़र का मौका मिलेगा तो ये सफ़र के दो, सफ़र की कई डायमेंशनस हैं, कई रुख हैं, कई समतें हैं। जिन्होंने साथ सफ़र किया वो, जिन्होंने बाद में साथ सफ़र किया वो, जिन्होंने साथ वक्त गुजारा वो, जिनके घर पे गए वो। अरे बाबा, क्योंकि अमीर सुन्नत जिनके घरों में रहे तो बतौर एक मेहमान, क्योंकि हमारा बाकायदा मुझे याद पड़ता है के डरबन में हम जिस मौजू पर हमारा इस्लामी भाइयों के साथ गुफ्तगू होती थी, अच्छा, उस मौजू को हमने एक नाम दिया था मैनर्स ऑफ होस्ट। इंग्लिश ज़्यादा चलती है आपके यहाँ? ओके। एंड स्पेशली इन डरबन, सो मतलब मैनी इस्लामिक ब्रदर दे कांट अंडरस्टैंड उर्दू। जी, आई एम वन ऑफ देम। यू आर ऑल्सो What now in Pakistan? जी अल्हम्दुलिल्लाह, much much better in Urdu। बिल्कुल, good sense। तो हमारी भी एक तरह की broken English है ना, तो वहाँ भी तो अमीर सुन्नत भी कोशिश करते थे इनको इनकी वर्डिंग में कुछ ना कुछ समझाने की। भाई एक शख्स ने निकी की दावत देनी है तो उसको इस बात का अंदाज़ा है कि ये कौन सी लैंग्वेज समझते हैं, तो कोशिश करते थे कि लैंग्वेज में उनको अपने इरशादात पहुंचाने की कोशिश करें। तो वहाँ हमारा बाकायदा जो दो एक चंद नशिस्तें हुई, वो नशिस्तों में जो टॉपिक हमारा बनता था वो बनता था मैनर्स ऑफ होस्ट। ओके। तो वो एक बड़ा यूनिक किस्म का मौजू था और बड़ा प्रैक्टिकल टॉपिक था। अदरवाइज इस पर मैं समझता हूँ कि शायद मदनी चैनल के नाज़रीन हमारी गुफ्तगू से ज़्यादा अमीर सुन्नत के मनाजिर देखने की ज़्यादा तड़प रखते होंगे। ये तो और मनाजिर हमारे पास इतने हैं कि शायद अगर हम इस पर कोई कलाम ना भी करें जी जी तो भी हम आपका ठीक ठाक वक्त ले लेंगे। अल्लाह अल्लाह। तो मैं हम नहीं बैकग्राउंड नहीं कह सकता कि विदाउट एनी ब्रेक, क्योंकि या विदाउट एनी डिस्कशन, हम ब्रेक भी ले चुके, हम गुफ्तगू भी कर चुके, हम आपका टाइम ले चुके, लेकिन अब विदाउट एनी डिले। ठीक है, तो हम आपको अब थोड़ा बहुत यहाँ इंग्लिश में भी चलाऊंगा और आपको भी चलानी पड़ेगी। लबाएक, लबाएक। और माशाल्लाह ये नौशाद भाई वैसे ही हमारे साउथ अफ्रीका के हैं, तो क्योंकि हमारी एक्सपेक्ट है कि इस वक्त यूरोप में, यूके में और स्पेशली साउथ अफ्रीका में, क्योंकि आज तो इनके मुल्क का खास सिलसिला है, मरहबा, में इजतमाही तौर पर इस्लामी भाई शायद जमा होंगे जैसे कि मुझे इत्तलात हैं। अच्छा अच्छा अच्छा। और वहाँ से इंशाल्लाह हमारे पास कॉल्स भी आएंगी जैसे कि इत्तलात हैं। जी, वल्लाह वालम। सो नाउ स्टार्ट, लेट्स स्टार्ट इंशाल्लाह। दिखाइए पहले अमीर सुन्नत का कौन सा मंजर साउथ अफ्रीका के सफर के हिसाब से दिखाते हैं। गाड़ी में बैठते वक्त, चढ़ सवार होते वक्त गाड़ी पर,
बिस्मिल्लाह पढ़ूंगा और सवार होकर गाड़ी की सवारी की दुआ पढ़ूंगा, इंशाअल्लाह मुकाबिला पढ़ाऊंगा और एहतियातन तजदीद ईमान और अपने तमाम गुनाहों से तौबा करूंगा। रास्ते भर हत्ता इम्कान गाड़ी के बाहर देखने से बचूंगा, निगाह नहीं की रखूंगा और जब जरूरत हुई आंखें बंद कर लूंगा, यूं करना हुआ तो आंखें बंद करके हत्ता इम्कान यूं करूंगा, सब ऊंचा करूंगा। किसी ने मसला पूछा, जवाब आता हुआ कोई माने ना हुआ तो आपने पेश करूंगा, किसी से मुलाकात भी करूंगा उसने सलाम कर जवाब दूंगा, छींकाई खंड करूंगा उसने करूंगा और गौर कर खंड करेगा छींकेगा तो उसको यरहमुकल्ला करूंगा। मुख्य की मुनासबत से अमूर बिल मारूफ वाली कर करूंगा, दावत दूंगा इंशाअल्लाह मुसलमानों के सामने, मौके की मुनासबत से मुस्कुराऊंगा सुन्नत की नीयत से, फजूल बातों से बचने की भरपूर कोशिश करूंगा, ज़बान और आंखों के कुफले मदीना की नीयत करता हूँ, हवाई जहाज में भी इसकी एहतियात जारी रखूंगा, यो नीयत है की इंशाअल्लाह इसकी एहतियात जारी रखेंगे इंशाअल्लाह। बेटे बेटे इस्लामी भाइयों और मदनी चैनल के नाजरीन, इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल अमीर अहले सुन्नत का साउथ अफ्रीका के लिए सफर है, साउथ अफ्रीका के सफर की तैयारी है और एयरपोर्ट के लिए रवानगी है। अत्तारियों की मंजिल रोशन है उसे देख लो, अत्तारियों की मंजिल रोशन है उसे देख लो, रोशन है इनसे देख लो, रोशन है इनसे देख लो, वो काफिला सालार है अतार है अतार है, वो काफिला सालार है अतार है अतार है। अगर मुझसे कोई कुफ्र हो गया हो तो उससे तौबा करता हूँ, हाँ ये सब में नीयतें होनी चाहिए, हाथ उठाए तो क्यों उठाए, मुंह पे हाथ फेरे तो क्यों फेरे, हम लोग ये सब आदतन करते हैं तो आदतन करने से फिर सवाब कैसे मिलेगा जब तक जहन में नीयत ना हो। हमारे इस सफ़र में यकीन माने आखिरत के सफ़र की बहुत याद है, एहसास है यार, वो दो ही दिन का सफ़र भी हो यार, कपड़े के दो जोड़े चाहिए, खुराक चाहिए, और यार ये तो नहीं रह गया और उसका क्या हुआ, हाँ वो डाल दिए ना बैग में, अरे क्या हर चीज़ का और ज़रूरत से ज़्यादा ले रहे चीज़ें, लेकिन आखिरत का सफ़र इतना तवील है, इसके लिए कोई तोशा कोई सामान सफ़र जहन सफ़र में तो बेसरी ये आदाब में से कि जब सफ़र करे तो इस तरह जहन बनाए कि जैसे दुनिया से सफ़र कर रहा है। अफसोस तवज्जो नहीं देती, गुनाहों से तौबा करे और सब, मतलब इसमें बहुत ही एहतियातों की ज़रूरत है। जैसे मैं आप सबको गवाह करता हूँ, मैं मुसलमान हूँ, मुसलमान हूँ, सुन्नी हूँ, हनफी हूँ, कादरी हूँ, अज़ीमी हूँ, आप सब गवाह रहे हैं, तौबा कर लिए पिछले तमाम गुनाहों से भी तौबा कर लिए, इसको भी गवाह रहना, और आप में से अगर किसी के हकूक उसकी भी माफी तलब करता हूँ, सारे हकूक फरमा दें, अगर कोई ऐसा हक है कि जो आपको
वसूल करना चाहते हैं वसूल फरमा दें। सफर में अगर जिक्र दुरूद पर रहे तो फरिश्ता साथ रहता है। حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله یہی تم جیسا کہ یہ دعویٰ کر رہے ہیں ہم اس نے زن پر یہ کہہ رکھے ہیں اب تو بس یہی دھن ہے کہ مدینہ مسلک کا تو امام ہے الیاس قادری تدبیر تیری تام ہے الیاس قادری تدبیر تیری تام ہے الیاس قادری فکر رضا کو کر دیا عالم پہ آشکار یہ تیرا اونچا کام ہے الیاس قادری سرمستی رضا کی ہر عالم میں دھوم ہے سرمستی رضا قادری مسلک کا تو امام ہے الیاس قادری الحمدللہ ہماری ساؤتھ افریقہ رنگی اور ہوائی جہاز کے گرنے اور جلنے سے امن میں رہنے کی دعا پڑھ لیتے ہیں جو رفیق الحرمین کے پیچھے چھپی ہوئی ہے۔ صلوا علی اللہ اعوذ بک من الهم واعوذ بک من الشر واعوذ بک من الغرق والحرق والهرم واعوذ بك ان يتخبط عني الشيطان عند الحرم وأعوذ بك أن أموت في سبيلك مدبرا وأعوذ بك أن أموت مدبرا بخش دے تو سب نبیوں کا سرور ہے یا اللہ یا ہمارے غلام رسول بھائی اتنی دیر سے بےچارے بےچین ہیں کہ اتنی ویڈیو دکھائی ہے اور کچھ ان کو سوال چلانا ہے، باقی ویڈیو بعد میں دکھائیے گا انشاءاللہ تعالی. آپ تیار ہو جائیں، زیادہ سوال. میں تیار اس وقت بھی ہو گیا تھا جب ساؤتھ افریقہ کے لیے نکلنا تھا. اچھا، یہ کون سی نماز پڑھ کے نکلے تھے؟ باہر جیسے نکلے تو
چلتے چلتے باپا کو یاد آیا کہ یار وہ وقت تو ہے نماز کا, مکرو وقت نہیں تھا, اپنے سفر کے نفل نہ پڑھ لیں. اللہ اکبر. پھر واپس گئے. اچھا. پھر الحمدللہ سفر سے پہلے جو نوافل پڑھے جاتے ہیں جی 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 وہ نماز ادا کی. نماز ادا کرنے کے بعد پھر آپ نے دیکھا ملے سنت نے کچھ اہم نیتیں کروائیں. اچھا, نیتوں کی تو خیر اہمیت آپ وہ ماشاء اللہ تھوڑا بہت پہلے بھی بیان کر چکے ہیں. ایک دو مدنی پھول آپ ابھی بھی عطا فرمانا چاہیں تو فرما دیجیے گا, لیکن ایک اس میں یہ جو تھا نا, یہ یوں کرنا ہوگا تو یوں کروں گا, آنکھیں بند کر دوں گا, کیسے کرنا ہوگا, اور یوں کرنا ہوگا تو مجھے تو آپ ہی یوں بھی کہہ رہے تھے, آنکھیں بند کر کے کہہ رہے ہیں. یوں یہ کیا فلاسفی تھی؟ فلاسفی کیا ہے, انڈرسٹوڈ سی بات ہے. اب سفر میں, راستے میں, ایون کے جہاز میں بھی بیٹھے بیٹھے جی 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 اب آپ پانی اگر آپ نے پینا ہے ٹھیک ہے تو پانی یوں تو نہیں نہ پئیں گے. صحیح ہے, صحیح ہے. پانی پینے کے لیے آپ کو سر اٹھانا ہے. ٹھیک ہے. اب جہاز میں سر اٹھا ہو تو سامنے انٹی بولو, خطرے کی گھنٹی بولو, جو بھی بولو. تو یہ جہاز کا جو حال ہے وہ تو بھی حال ہے عموماً. تو یہ ان کا مدنی ذہن ہے کہ اگر میں جہاز میں پانی بھی پیوں گا نا جی جی تو جیسے کہ یہ نا تو نگاہیں دیکھ, کیونکہ پانی دیکھنے سے پینے سے پہلے تو پانی دیکھنا, اس میں ہو سکتا ہے کسی کے عقل کے اندر وہ کوئی ایسی بات آ جائے کہ پانی تو دیکھ کر پینا چاہیے. تو کس نے کہہ دیا کہ ہونٹوں پہ لگ کر بھی پانی دیکھتے دیکھ کے پیو؟ پانی تو پینے سے پہلے اس کو دیکھ لیا, دیکھ کر پینا چاہیے, دیکھتے دیکھتے نہیں پینا. ہاں, دیکھ کر پینا چاہیے, دیکھتے دیکھتے نہیں پینا چاہیے. کتنی عقل مند آدمیوں کے ساتھ بیٹھنے سے بہت فائدہ ہوتا ہے. شکریہ قبول کرنے. تو یوں ایسا اطہر بھائی الف والا عقل تو نہیں, یہ بھی کی اللہ. تو یہ ایک بہت اچھی اور بہت بھلی مدینہ مدینہ نیت ہے کہ مطلب یہ کہ کسی صورت جیسے کہہ رہے یوں کریں گے تو یہ. اب جیسے آپ نے دیکھا کوئی ایئرپورٹ پر جی جی اب آدمی کو چھینک آتی ہے نا تو بھی سر اٹھتا ہے تو سامنے کوئی مطلب اس کی طرف میں آؤں گا. وہ میں نے ذہن میں رکھا ہوا ہے لیکن آپ نے بہت کچھ رکھا ہوا ہے لیکن پہلے دیکھیے کوشچن تھوڑا سا اچھا ون بائی ون چل رہا ہے کوشچن تھوڑا سا ہو سکتا ہے کہ یہ ہمارے اثر میں سسٹم والے نے کہ وہ اتنی ویڈیو پڑی ہوئی ہے دیکھیے رک نہیں رہے تھے. ایک اور عرض کر دوں نا, دیکھیں وہ تھے آپ امیر اہل سنت کے ساتھ نا, اور آپ کے بارے میں بھی بہرحال حسن زن کی جو جتنی مقدار دل میں ہے سو ہے, وہ تو اس کا کیا میں اس کا آڈٹ پیش کروں, لیکن آپ نے پتہ نہیں غور کیا یا انہوں نے غور کیا جب وہ چل رہے تھے نا تو وہ جو بیگ اٹھا تو وہ کس کے ہاتھ میں تھا آپ نے نوٹ کیا؟ حاجی صاحب کے کوئی حکمت بظاہر سمجھ میں آتی ہے. یعنی دیکھیں اس میں امیر اہل سنت کا اپنے غلاموں کو یہ درس دینا ہے کہ سفر میں جب ہوں تو اپنا سامان خود اٹھانے کی اور خود چلانے کی کوشش کریں. اس میں خادمین اور غلاموں کو تکلیف دینے کے بجائے اپنا وزن خود اٹھانے کی کوشش کی جائے. یہ ایک درس تھا. یقیناً سفر میں جو بھی عقیدت مند ہوتے ہیں, اہل محبت ہوتے ہیں, وہ اپنے بڑوں کو, اپنے بزرگوں کو اس تمام مشقتوں سے بچاتے ہوئے سفر کرتے ہیں, اور یہ کرنا یہ ان کے لیے سعادت ہے, اور یہ موقع دیتے ہیں, یہ ان کی شفقت ہے. ماشاءاللہ, بے شک. ٹھیک ہے, لیکن چونکہ یہ ایک پوری تحریک ہے اور امیر سنت کے ایسے کئی افعال ہیں جو ہمارے لیے بہت زیادہ تقلید کا باعث ہیں. ٹھیک ہے, تو سب جانتے ہیں. اب جیسے آپ کے دن میں سوال پیدا ہوا ہی نا جی جی کہ یہ ٹرالی امیر سنت خود کیوں چلا رہے تھے سامان کی, صحیح. ایک حکمت عملی ہوتی ہے کہ یہ ہوتا ہے اپنے عمل سے بھی سکھانا ہوتا ہے, کئی سے کام ہوتے ہیں کہ ہم کوشش کرتے ہیں کہ ہم لے لیں, لیکن آپ منع فرماتے ہیں کہ مجھے کرنے دو, اور اس میں بظاہر فوائد ہوتے ہیں. تو اس میں درس ہے, ہم سب کے لیے درس ہے کہ حتی الامکان کوشش کریں کہ اپنا سامان. اب یہ پورے سفر میں ظاہر ہے کہ ایسا کون کرنے دے گا, ٹھیک ہے,
اور لیکن کبھی کبھی مختلف مواقع پر ایسا موقع مل جائے مل جاتا ہے تو اس سے فوائد حاصل ہوتا ہے. اچھا ایک ذہن میں یہ بھی آ رہا تھا, دیکھیے جب جبل پور میں اعلیٰ حضرت تشریف لے کر گئے تھے تو ایک مخصوص یعنی مقام پر آپ تشریف لے کر گئے تو پہاڑوں کو ایمان کا گواہ کیا اور سب نے یعنی جو اطراف میں تھے آپ کے مریدین معتقدین ان کو بھی ایمان کا گواہ بنایا. ہم امیر علیہ سنت کی جب ٹریولنگ دیکھ رہے ہیں تو گاڑی میں بیٹھے ہیں تو یہ بزرگوں کی یہ کیا کیفیت ہوتی ہے کہ میں آپ گواہ رہیے میں محمد ہوں پھر توبہ کروانا کیا ہوتی ہے. امیر علیہ سنت جب صبح سفر کرتے ہیں جی تو جیسے یہ سفر ہوا تو اس میں توبہ کرنا کروانا اور پھر اس یہ بھی ایک کیفیت بھی ہے اور اس کیفیت میں درس بھی ہے. یعنی بعض کام وہ ہوتے ہیں جو باقاعدہ ایک درس کے لیے وہ کریٹ ہوتے ہیں ٹھیک ہے, اور بعض وہ ہیں جو درس کے لیے کریٹ نہیں ہیں, وہ بیسیکلی وہ ایک کیفیت ہے مگر اس میں درس کا سبق اپنا موجود ہے, درس کا ایک اپنا پہلو موجود ہے. تو یہ ایک ان کی ایک اپنی فیلنگ ہے, اگر یہ اکیلے میں بھی سفر کریں گے تو ان کی ایک فیلنگ ہے, ان کی ایک اپنا ایک کہہ سکتے ہیں کہ آپ ان کی پریکٹس ہے. اٹس اے پریکٹس آف امیر علیہ سنت کہ وائل ٹریولنگ یہ تجدید توبہ تجدید جیسے احتیاطی توبہ اور یہ ساری یا اللہ اگر مجھ سے کوئی کفر ہو گیا ہو تو اس سے توبہ کرتا ہوں, گناہوں سے توبہ پھر کروانا, اور پھر آپ نے دیکھا ہوگا کہ میں اپنے سارے گناہ سے توبہ کر چکا, آپ گواہ رہیے گا میں قادری ہوں میں رضوی ہوں میں بولوں گا میں اتاری بھی ہوں. یہ گواہی اعلیٰ حضرت نے بھی کروائی. تو یہ ساری چیزیں بزرگوں سے نسبت اپنے تعلق جوڑنا اور ان سب کی کرنے کی بنیادی وجہ دیکھیں ہے سب سبب پر اگر ہم غور کریں کہ باپا کریم دامت برکات اللہ علیہ سفر میں ہو یا حضر میں موقع بہ موقع اس طرح سے توبہ کرنا اس طرح سے تجدید ایمان کرنا اس طرح سے تجدید بیعت کی ترغیب کی ترکیب بنانا اس کے پیچھے خوف خدا کی کیفیت کیسی ہے. جبکہ الحمدللہ ہم دیکھتے ہیں بحیثیت مرید کی نہیں بحیثیت ایک مطلب کہ سمپلی صرف اگر کسی کو سرچ کی ترکیب میں ہی دیکھا جائے تو ہم دیکھتے ہیں کہ ایک انسان کتنا محتاط ہے, ان کی احتیاط کے تقاضے کتنے ہیں. کفل مدینہ کے اعتبار سے دیکھیں, خاموشی کے اعتبار سے کہ جب بھی کلام کریں حکمت کی بات کریں اللہ کا کلام بولیں رسول اللہ کی بات کریں نیکی کی دعوت دیں اس کے باوجود احتیاط کا یہ تقاضا کہ توبہ کریں. تو ہم غلاموں کے لیے واقعی کتنی نصیحت ہے کہ ہم سارا دن فضول گوئی کریں سارا دن اللہ کی نافرمانی کریں رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتوں کو خاطر میں نہ لے کر آئیں اور اس کے باوجود ہم بے باک بنتے پھریں کہ جن امیر علیہ سنت کے ہم مرید و غلام بنتے ہیں ان کی احتیاطیں کتنی ہیں ان کا کلام کتنا محتاط ہے بار بار توبہ کر رہے ہیں اور ہم کیسے بے باک ہیں کہ ان معاملات پہ ہم بالکل احتیاط بھی نہیں برتتے اور احتیاطیں تو احتیاطیں ہم تو بدتمیزی اور بد اخلاقی کے سارے جناب والا ریکارڈ توڑ دیتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کا خوف اور اس کے حبیب کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت یہ بیس ہے اصل میں امیر علیہ سنت کی ذات بابرکات کے ہر قول و فعل میں. الحمدللہ یہاں میں تھوڑی سی عرض کر دوں جی جی ایک بہت بڑا ڈفرینس بیان کرتا ہوں جی جی یہ ڈفرینس بھی ہے اور بہت بڑا ڈفرینٹ بھی ہے اس کو ڈفرینس کے طور پہ بھی نے ایک فرق بیان کرتا ہوں میں. بعض اوقات بعض اسلامی بھائی ہو سکتا ہے کہ بعض عادتوں کو اس وقت امپلیمنٹ کرتے ہوں اس وقت اس کو ایڈاپٹ کرتے ہوں جب وہ گیدرنگ میں ہوں. فار ایگزامپل کہ جب آپ گھر میں اکیلے اپنے فیملی کے ساتھ دسترخوان پر بیٹھے ہیں تو آپ کا انداز بیٹھنے کا بھی جیسے کہ جیسے میں اس وقت ہاں چوکری اس کو بولتے ہیں یہ آپ جیسے کہ یوں بیٹھے ہوئے ہیں اور یہ ایک آپ کا بیٹھنے کا انداز اور پھر نہ دعا نہ نیت ٹھیک ہے یہ آپ ایسے نارمل بیٹھے ہوئے ہیں. اب جب آپ آئے چار اسلامی بھائیوں کے بیچ میں تو چار اسلامی بھائی کے بیچ میں تو اب آپ بیٹھے ہیں ایسے صحیح یہ آپ کی کیفیت ہو گئی. اس کیفیت کے ساتھ اب آپ نے نیتیں کرائیں آپ نے اجتماعی توبہ کروائی سب اجتماعی دعا پڑھوائی اور یہ سارا کیا. اب یہ جو کچھ کیفیت ہے یہ کیفیت ہماری گھر کے اندر نہیں ہے. اچھا گھر کے اندر چھوڑ دیں سب کو میں اکیلا بیٹا کھانا کھا رہا ہوں ہوتا ہے بعض اوقات آدمی
रात को लेट घर पर आता है या कोई ऐसी चीज़ हो जाती है, खुद ही फ्रिज से निकाला, खुद ही मतलब कि गर्म किया, गर्म करने के बाद खुद ही दस्तरखान बिछाया, अब क्या उस वक्त मैंने मिट्टी की प्लेट का इहतमाम किया, उस वक्त मैंने मिट्टी के प्यारे का इहतमाम किया, उस वक्त मैंने सुन्नत के मुताबिक बैठने का इहतमाम किया, उस वक्त मैंने खाना खाने से पहले नियत की, उस वक्त खाना खाने से पहले मैंने दुआ पढ़ी, उस वक्त वो सारे एहतियात सारे तकाजे तीन उंगलियों से खाना, क्या ये सारी चीज़ें मैंने उस वक्त अपनी ज़ात पर इम्प्लीमेंट की? ये हर एक सवाल अपने आप से करें। फिर जब मैं खाना खा चुका तो खाना खा लेने के बाद क्या मैंने प्लेट धोकर पी, प्लेट धोकर पीने उंगलियां चाटी, बर्तन चाटा, और मतलब कि वो खाना खाने के बाद की उसी तरह मामूल के मुताबिक मैंने दुआ पढ़ी, अल्लाह का शुक्र अदा किया। अगर सूरह इखलास और सूरह कुरैश पढ़ने का बिलफर्ज़ के इज्तिमाई तौर पर मामूल है तो क्या मैंने इनफरादी तौर पर किया? ये सारे ये एक सिर मैंने खाने की बात की है, ये इसके अलावा ज़िंदगी के तमाम तर पहलू को आप अला अला हाजिल कियास के तौर पर आप सोचते चले जाइए कि किस तरह मत होगा। अब वो ये जो चीज़ें ना, ये एक तबका वो है जिसको ये सारी चीज़ें उस वक्त याद आती हैं कि जब वो लोगों में हो, अकेले में हो, तो समझते हैं कि इसकी ज़रूरत नहीं है, जबकि ये इंडिविजुअल प्रैक्टिस है, ये ज़ाती अमल है। आपका ज़ाती अमल अवाम में आया है, अवाम के लिए अमल और ज़ात के लिए अमल जुदा जुदा नहीं है, खलवत और जलवत एक यही सबसे बड़ा सबसे बड़ा इशू है कि इंसान की जब खलवत और जलवत एक हो ना तो उसके जलवे ही कुछ और होते हैं, मारिफत खुदा की कैफियत ही कुछ अल्लाह। तो ये बहुत ये चीज़ें जो हैं ये यूँ समझिए कि बसा अवकात मैं इस तरह अमीले सुन्नत की बारगाह में हाजिर हुआ हूँ कि वो अकेले हैं या दो हैं, उस वक्त की कैफियत भी देखी है अल्लाह, उस वक्त की कैफियत भी देखी है जब वो इज्तिमाई तौर पर है। अल्लाह तबारक व तआला का करोड़ों करम है, यकीनन ये बात जो मैं बयान कर रहा हूँ इस वक्त बाबा मेरे साथ बैठे हुए नहीं हैं, लेकिन जाहिर है कि जब एक पीर की और एक इस तरह एक मुसलह की और इस 15वीं सदी की इतनी बड़ी रूहानी शख्सियत की जब मोहब्बत दिल में बैठेगी ना तो नेकी की दावत की मजीद धूम मचेगी, इसकी बात मानने का मजीद जज्बा पैदा होगा कि यार ही इज़ अ परफेक्ट पर्सन, ठीक है। सो दैट वो कि मैं ये मतलब कि कोशिश करता हूँ तमाम चीज़ें अब खुद भी समझूँ, खुद भी सीखूँ। तो अब ये कि बच्चों को क्या दुआएं नहीं पढ़ानी, क्या बच्चों की अम्मी को दुआ नहीं सिखानी, क्या उनको सुन्नत और आदाब की तालीम नहीं देनी, क्या यही एक बाहर के इस्लाम में रह गए? तो ये चीज़ें जो अगर हम देखें तो बापा में और हमारे जी अंदाज में ये फ़र्क है। तो ये जो कुछ दिखाया जा रहा है और जो गाड़ी के अंदर आप दुआएं देख रहे हैं ये सब ये कैफियत है अभी भी हमारे साथ। असल में ये एक के लिए ना, मैं आपको अर्ज करूं जी कि ये भी हमारे साथ अभी बापा का यूं समझो कि फ्लेक्सिबिलिटी है। अगर कोई मेरे बजाय अगर बापा के साथ कोई मुत्तकी परहेजगार और बाअमल मुरीद होता ना तो बापा की कैफियत शायद इससे ज़्यादा मुख्तलिफ हो जाती यानी यूँ मैं ये समझता हूँ कि मेरे जैसे शख्स को भी अपने साथ चलाने के लिए इन्होंने कितनी जगह पर कंप्रोमाइज़ किया होगा कि यार सफ़र है सही है, लेकिन अगर कोई मुत्तकी परहेजगार नेक सीरत नेक सूरत और वाकई कुफले मदीना वाला और परहेजगार और कोई मतलब वाकई सही मायनों में अगर मुरीद साथ होता अमीर अहले सुन्नत के तो उस वक्त गालिबन मैं महसूस करता हूँ, ये मेरी पर्सनल फीलिंग्स हैं, उस वक्त हो सकता था अमीर सुन्नत की सिचुएशन सफर के इस सफर के मुकाम में और मजीद ज्यादा थोड़ी सी एक्सट्रीम होती के यार वो होता, मगर ऐसा वो हमको भी साथ लेकर चलना है। हमारे बुजुर्गों के फरमानों में हमारे लिए भी दर्स है, जाहिर है अकलमंदों के लिए इशारा काफी है। अच्छा कोई ऐसा कोई सवाल तो उबलता है ना, बस आ जाता है कभी कभी, कोई ऐसी डिफरेंट किस्म की, कोई ऐसी चौंका देने वाली, कोई ऐसा आप हो गए हो के ये क्या हो गया ना, कोई ऐसा इंसिडेंट, कोई ऐसा इवेंट कुछ तो हुआ होगा, वाकया कोई वाकया जिसमें जैसे मैं चौंक गया। मैंने आपने कभी पापा की करामत सुनी है? ये शायद सुनना चाह रहा। नहीं आपने कभी सुनी है? मदी जाए पापा की करामतों तक इंशाल्लाह पहुंचते पहुंचते पहुंचेंगे, पहले बरकतों को तो घेर लो आप। अल्लाह अल्लाह अल्लाह, इस शख्स की बरकतें इतनी है कि करामतों का बयान अपनी जगह पर ठहरा। तो मतलब आप ऐसा चाहते कोई ऐसा वाक्य जिससे मेरे को भी हिला दिया हो, वाकई मेरे को हिला दिया हाँ पक्की बात है, ऐसा वाक्य ऐसा वाक्य ऐसा वाक्य वाकई में मैं अभी तक
यूं समझिए कि वो लज्जत भरी हिलने की कैफियत को मैं अब तक महसूस करूं तो शायद मतलब मुबालगा नहीं है ऐसी कैफियत। अरे बाप रे बाप, ऐसा वाक्य, ऐसा वाकया के बस वाक्यों का वाक्य है। लज्जत लेने थे आप, ये खुद तो ये तस्वीर में ना मजे ले रहे हैं उसके, मगर आप देख रहे हैं मजे ही लिए जा रहे हैं। आप इस वाक्य शेयर कर रहे हैं मुझसे, आप इस वाक्य के इंतजार के मजे लेना शुरू कर दो। मैं भी सुना दो सुनाऊंगा, ऐसा नहीं हो। अच्छा माशाल्लाह, सुनाऊंगा इंशाल्लाह। ठीक, आपसे सीखा इंशाल्लाह, समझ गया मैं इंशाल्लाह। अभी तो कैसा बड़ा अभी नहीं जवाब, बड़ा अजीब गरीब गरीब अजीब वाक्य यार। वो मेरे दिल में मेरे पीर की अजमत और मोहब्बत और बढ़ गई। आप याद रखिएगा, ऐसा ना हो मेरे ज़हन से निकल जाए। नहीं नहीं, अगर आप सब भी भूल गए ना, मैं बयान करके जाऊंगा। नो प्रॉब्लम, ठीक है, कैरी ऑन कैरी ऑन, बैठे रहेंगे इंशाल्लाह आखिर तक। सल्लू अला अल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद अलैहि व सहाबीही व असहाबीही व बरक वसल्लम। वो कोड वर्ड क्या चल रहे थे? इशारे चल रहे थे। कुफले मदीना लगा रहेगा, कुफले मदीना लगा रहेगा, कुफले मदीना लगा रहेगा इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल्ला। सल्लु अला हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। कह सकते हैं कि लम्हे लम्हे तरबियत का सिलसिला जारी था। अल्लाह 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 अल्लाह। यानी मुझे अगर कोई कहने दिया जाए तो शायद ही कोई ऐसा पहलू हो जिसमें सीखने और तरबियत का उनसर ना निकलता हो। तो ख्वाब संजीदगी के साथ गुफ्तगू हो या किसी तरह खुशतबई के वाला अंदाज हो, लेकिन अगर देखा जाए तो हर एक के अंदर कुछ ना कुछ सीखने सिखाने का पहलू मौजूद होता है। तो हम जब एयरपोर्ट पे थे तो एयरपोर्ट पे जो एयरपोर्ट का जो माहौल होता है उस माहौल पर वो जहन साजी फरमा रहे थे कि किस तरह आंखों का कुफले मदीना, किस तरह जबान का कुफले मदीना, इस तरह करना है। फिर वो हम जब सफर पे थे तो हम तीन इस्लाम, पापा मैं और एक और हमारे इस्लाम भाई थे, हम तीन थे। ठीक है, अभी हुआ कि तीन में एक अमीर बने। अच्छा, अब अमीर कौन? सही, कौन अमीर? तो मैं इस तरफ खड़ा था, पापा बीच में थे, दूसरे इस्लाम में वहां थे। अच्छा, तो मैंने उंगली से इशारा किया, मैं कहा जो आप बीच में हो और बीच उंगली भी बीच की बड़ी है, सही है अल्लाह तो अल्ला। क्या करें। लेकिन अमीर सुन्नत ने इस तरफ जो इस्लाम में हमारे खड़े थे, यहाँ मैं हाजिर था, ठीक है, इस तरफ जो खड़े थे इनको अमीर काफला आपने बनाया। और अमीर ये लिखा है सफर में बना लेना चाहिए। तो माशाल्लाह वक्तन वक्तन अमीर काफला भी हमें याद आते रहते थे दौरान सफर। और फिर अमीर काफला ने भी अपने तौर पर खिदमत बजा लाने की पूरी कोशिश की, माशाल्लाह अल्लाह उनको जजाय खैर अता फरमाए। क्योंकि असल अमीर काफला का मकसद तो खिदमत भी करना है। क्या कहने, तो वो ये एयरपोर्ट पर जो था ना, ये कुफले मदीना का दर्स दे रहे थे, निगाहें नीची रखने का दर्स दे रहे थे, फजूल कलाम से बचने का दर्स दे रहे थे, एयरपोर्ट पर किस तरह निगाहें नीची रखकर हमें चलना है इसका दर्स दे रहे थे। तो ये चंद दर्स हमारे दौरान सफ़र जारी थे। हत्ता कि हम इमिग्रेशन पर पहुंचे तो वहाँ के जो इमिग्रेशन के जो अफसरान थे बड़े बड़े, ये देखकर हैरान हो गए, ये क्या हो रहा है, ये नहीं, ये क्या नहीं हो रहा था, ये कहते यार ये लोगों को ही देखा है। अच्छा, सही है, समझ जाए ना, अंतशुफ यानी मैंने आपको अनाशूफ, मैंने आपको कहीं देखा है, कहाँ चैनल? सही है, आयवा कनातुल मदनिया। माशाल्लाह। फिर उन्होंने कहा कि ये शुयूख इस्लाम, शुयूख कुल इस्लाम बिल पाकिस्तान, और ये सारा वो माशाअल्लाह तरक्की बनती रही। तो इससे ये इन्होंने कहा कि हम रमज़ान मुबारक में, जैसे कि शायद मैं अगर मैं कहूँगा बिलखसूस बिलखसूस देखते हो रमज़ान मुबारक में आपका मदनी चैनल यूँ देखते थे और अभी यूँ करते, तो ये चलता रहा। फिर वो लोगों को जमा करते रहे। अच्छा अच्छा, वो बाबा की मूवी बनाने की कोशिश की। अरे अल्लाह, वो इमिग्रेशन में देखने जैसा मंदिर था। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। तो बोलबाले मेरी सरकार हो,
الحمدللہ تو یوں یہ جو سفر تھا نا اس طرح یہ کفل مدینہ اور یہ سارے دروس جاری تھے. اچھا یہ سنا بھی ہے منقول بھی ہے کہ سفر میں جو ہے نا شخصیت کا بہت سارے جو پردوں ہوتے ہیں وہ کھل جاتے ہیں, پردے جو ہیں وہ ہٹ جاتے ہیں اور بہت کچھ جو ہے وہ نظر آتا ہے. یوں تو ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ جیسے آپ نے اس ٹریولنگ کے اندر سفر کر کے تو آپ لگتا ہے کہ اور زیادہ متاثر, بلکہ آپ نے کچھ اس بات کا اظہار بھی کیا کہ میری محبت میں اور میری عقیدت میں اور یعنی اضافہ والی صورت جو ہے وہ اس طرح کی ترکیب بن گئی. دیکھیں نبی رحمت شفیع امت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا اگر آپ انداز مبارک کا مطالعہ کریں تو صحابہ کرام علیہم رضوان کے ساتھ آپ کا ملنے کا بیٹھنے کا بات چیت کا انداز اتنا خوبصورت و پیارا تھا کہ ان کا دل لگتا تھا اور وہ بات کر جاتے تھے. میرے پیارے امیر علیہ سنت نے بھی اپنے غلاموں کے ساتھ کچھ اسی طرح کا انداز رکھا ہے کہ بہت ماحول سفر اور اس کے مطابق آپ اپنے اس کو ڈھال لیتے ہیں تاکہ سفر خوشگوار ہو اور ساتھ سفر کرنے والوں کو کسی طور پر اکتاہٹ نہ ہو. کیا کہیں, اس لیے میں یہ ضرور عرض کروں گا کہ اس پورے سفر میں امیر سنت نے اپنا وہ شفیق اور خوبصورت انداز اختیار کیا. ایک تو شارٹ ٹریولنگ تھی, ڈیوریشن ہمارے پاس کم تھا بٹ لانگ ٹریولنگ تھی. اچھا اچھا, مطلب ایام کم تھے اور سفر کے گھنٹے زیادہ تھے. ٹھیک ہے, تو وہ ٹریولنگ کے اندر جس انداز سے حشاشیت بشاشیت اور بعض اوقات ہوتا ہے نا کہ آدمی کیلو کال کرتا رہتا ہے, یوں بھی ہو رہا ہے یہ بھی ہو رہا, ناٹ ایٹ آل. اچھا اچھا اچھا, سو ویری کمفرٹیبل جس کو کہتے ہیں نا کہ آپ نے مطلب آپ نے ہمیں محسوس نہیں ہونے دیا کہ ان کو بھی کوئی محسوس ہو رہا نہیں ہو رہا. یہ تو بتائیں جب لوگ بعض اوقات سفر میں ہو جاتا ہے, جیسے سفر کی طوالت زیادہ تھی تو یہ بعض پوچھتے ہیں نا کہ یہ فلائٹ اتنی دیر ہو گئی کیوں نہیں چلی, یہ ابھی تک امیگریشن کی لائن آگے نہیں بڑھ رہی, یہ سامان ابھی تک نہیں آیا, اس طرح کے سوالات کوئی ہوتے تھے؟ یہ فلائٹ اتنی دیر ہوئی کیوں نہیں چلی, اس پر میں آپ کو انشاءاللہ وہ چونکا دینے والا واقعہ بیان کروں گا, اس کو یاد رکھیے گا. اللہ اللہ اللہ. اور مزید بھی جیسے ہوتا ہے اتنی دیر ہو گئی ابھی تک امیگریشن نہیں ہوئی, ہم مدری مذاکرے جو سنتے ہیں نا بس اس پر عمل کرتے ہوئے آپ سفر میں دیکھ لیجیے. اچھا آپ یہ کہہ بھی رہے ہیں حشاشیت ہے بشاشیت ہے اور یہ فرما بھی رہے ہیں, دیکھ لیجیے گا مناظر اور مدنی مذاکرے کی اپنی تصویر ہے, دکھا دیں کچھ اور بھی. ہمارا اتنا وہ یہ جو تھا نا, ہم یوں سمجھیے کہ ساؤتھ افریقہ والوں کے لیے بھی ایک طرح سے شاکنگ نیوز تھی. ہم نے بہت عجیب ترکیب سے کہتے تھے کہ ہم مطلب یہ ایک دو اسلامی بھائیوں کو جیسے کہ پتا تھا کہ باپا وہاں اتر رہے ہیں, پھر تشہیر کے ساتھ نہیں گئے, پھر بعد میں آہستہ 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 کھلی. آپ ایئرپورٹ پہ دیکھیے, ایئرپورٹ پہ جو لینے آئے نا, شاید میں کہہ سکتا ہوں کہ انہیں کو بتاتا کہ پاپا ساؤتھ افریقہ ہیں. اچھا دکھا دیں دکھا دیں, آگے کے مناظر دکھا دیجیے. یس پلیز چلائیے. مرحبا ساؤتھ افریقہ میں پاپا کی آمد, مرحبا تارا سیدی تارا یورپ ایشیا افریقہ ہر زمین. جب اونچائی پر چڑھے تو اللہ اکبر پڑھے, اور جب نیچان پر تو اس وقت سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. کرتی تجھے سلام ہے الیاس قادری, کرتی تجھے سلام ہے الیاس قادری, سیدی تارا سیدی تارا. امریکہ یورپ ایشیا افریقہ ہر زمین, کرتی تجھے سلام ہے الیاس قادری. الحمدللہ لوڈ
podium, Pretoria, no shad. People, they couldn't believe that Papa John is there. Islam brothers, they emailed, one Islamic brother emailed and said, after making ziyarat of Papa John, I came back from a dream, from a khwab. I couldn't believe this is Papa John in front of me. अब इस पर तो ना पूछो ये चल रहे थे अल्लाह आपकी अकीदत को और मदीने के 12 चांद लगाए वाकई चल रहे थे शेर कर रहे थे चहल कदम ही उस वक्त आपकी कॉल आई थी आपको याद है आप श्रीलंका में थे कोलंबो में जी पापा ने बच्चों से भी बात और ये फोन पर इनसे बात हो रही थी माशाल्लाह और बच्चों से बड़ी वो खूबसूरत और प्यारे अंदाज से नाना थे ना नाना अपनी नवासियों से बात कर रहे थे आई साहब उसकी एक एहतियात अगर यहाँ नाजरीन मदनी चैनल के नाजरीन से भी शेयर कर दी जाए कि उसमें कुछ देर के लिए स्पीकर खुला था तो उसमें ये हुआ था कि स्पीकर ऑन है तो चूंकि बच्चियाँ हैं सामने उनकी आवाज़ ना आए तो फिर अमीर सुनन ने हेडफोन लगाया ताकीद के ऐसा मौका होता है तो बापा अक्सर यूँ करते हैं कि पहले कहते हैं कि आप खामोश हो जाएं सब जो भी इस्लामी बहन है क्योंकि मेरे पास भी अगर एक इस्लामी भाई हैं तो उन तक आवाज़ ना पहुँचे पहले मैं कानों में हेडफोन लगा लूँ फिर आप बोलिएगा ये बापा की एहतियात है कि गैर महारिम की आवाज़ गैर महरम तक किसी अजनबी तक ना पहुँचे तो ये असर के नमाज के बाद ये मगरिब से पहले और फिर इफ्तार का वक्त हो रहा था क्या था और फिर ये चहलकदमी का ये असर से मगरिब का वक्त था और चहलकदमी थी और चढ़ते वक्त वो अल्लाह ऊंचाई के अल्लाह अकबर ढलान के आप लोग पहुंचे कब थे हम लोग पहुंचे सब बता दूं जो आप मुनासिब समझे बता दें बताने के लिए सुनने के लिए बैठे हैं पर हमारी मतलब सुबह की फ्लाइट थी वहां पहुंचे तो हमारे तकरीबन 10-11 बज चुके थे सुबह के थकावट तो थी और जहाज जैसी तैसी होगी जब हम चढ़े थे तो वहाँ जहाज तो हमारा खड़ा था खड़े जहाज में किबले की सौत मालूम कर कर खड़े खड़े जो कयाम वगैरह के साथ अल्हम्दुलिल्लाह नमाज फजर अदा की थी और उसके बाद नमाज फजर अदा करने के बाद हम सीट पर बैठे बैठने के बाद फिर जहाज हो रहा और फिर वहाँ पहुँचने के बाद जोर हमें वहाँ मिल गई ठीक है फजर हमने जहाँ से हम चले थे वहीं पड़ी जोर हमने जहाँ पहुँचे थे वहाँ अदा कर ली फिर तो आप तस्किरा फरमा रहे थे कि बहुत कम लोगों को मालूम था वो फील भी हो रहा था कि बापा अमीर अहले सुन्नत वो और दो तीन लोग आहिस्ता आहिस्ता फिर ये देखे फिर कैसे कैसे पता चलता रहा अल्लाह अल्लाह और इससे पहले के शायद सबको पता चले हम वहाँ से मूव कर चुके थे अच्छा जी तो आगे के मनाज़िर देख लेते हैं दिखाइए सैयद अतारा मुर्शिद अतारा नूर की बरसात हो अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू नूर की बरसात हो सोने मुर्शिदी अत्तार पर नूर की बरसात हो मीठे मुर्शिदी अत्तार पर नूर की बरसात हो अपने ज़हन में आपको लिस्ट बनाए कौन कौन आ सकता है बहुत से ऐसे हुए जो हाँ बोलते हैं अब जो हाँ बोल दे ना उसको अपने नोट कर लेना अब इसको बार बार याद दिलाना क्योंकि कोई भी मसला हो सकता है इस तरह मतलब ये कि अपनी वो जो डॉक्यूमेंट्री तरकीब जो है ना वो अभी से शुरू कर देगी मतलब आपको लास्ट टाइम में बोल देगा कि यार मेरा तो पासपोर्ट एक्सपायर हो गया मुझे वीजा नहीं मिलेगा क्या अखराज होंगे ये भी इनको बताया जाएगा वरना बोले यार मैं तो समझा था कि इतने खर्चे में हो जाएगा ये तो मैं अफोर्ड नहीं कर सकता फिर खाली तैयार करने से काम नहीं चलता इनको फजाइल बयान करना फजाइल फवाइद उमूमन हमारे ये होता है सिर्फ शख्सियत का अट्रैक्शन देते हैं कि फलां भी होगा वहाँ और फलां भी होगा उसकी सोहबत मिलेगी अवाम जो सोहबत को जिसको समझते ना जैसे इस वक्त हम बैठे ना तो इसको चलो ये बोल देंगे सोहबत भी लेकिन जब वहाँ देखेंगे तो वहाँ तो इज्तिमा कसीर होता है यानी इस बार अल्हम्दुलिल्लाह
हदफ निगरानी शुरा का है 12,000 मुतकिफीन अल्लाह करे बेटे, इसके लिए कंस्ट्रक्शन भी हो रहा है, अल्लाह करे ये काम हो जाए, उम्मीद जो है कम्प्लीट, इतना कम्प्लीट हो जाएगा कि इंतकाम हो सके, डबल स्टोरी बने। तो हमारा लिए क्या इस तरह आप उसी को लाएंगे जो सीखने का जहन, फिर इंतकाम के फसाइल बताए, इसके अलावा इतिकाफ की बरकतें, फिर वहाँ सीखने सिखाने के जो हल्के होंगे और मदनी मुजाकरे में भी सीखने को मिलता है, फिर एक रौनक होती है, रूहानियत होती है, इतने सारे होते हैं इनमें आशिकान रसूल में, क्या बईद कई औलिया अल्लाह भी होते होंगे। तो वैसे ही आला हज़रत रहमतुल्लाह तआला अलैह ने बता रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया कि जहाँ 40 मुसलमान होते हैं सालिह मुसलमान नेक मुसलमान, उसमें एक वली जरूर होगा, सारों जमा होंगे तो इसमें कई सालिहीन, सालिह मीनिंग नेक, 40 वरना तो 40 शराब खाने में 40 जमा हो जाते होंगे, उसमें तो वली कहां से ढूंढेंगे, 40 नेक मुसलमान सालिह नेक। नस्बत क्या है प्यारी प्यारी, नस्बत क्या है प्यारी प्यारी, अतारी हूँ अतारी। आप अब सवाल करेंगे मैं वजात ना कर दूं? वजात कर दे चले अगर आप। अब आपने कहा था कि वो पब्लिक सही है, अब ये दावत इस्लामी के कई जिम्मेदारान इस्लामी से जमात है जो साउथ अफ्रीका के थे, ओके ओके, और इनके साथ ये कह सकते हैं कि दिस इज अ फर्स्ट पब्लिक अपीयरेंस ओके विद इस्लामिक रिस्पॉन्सिबल इस्लामिक ब्रदर्स। ठीक ठीक, सो माशाल्लाह इसमें ये पूरे सफर में अगर आप देखें ना, अब ये जो किताब जो बापा तकसीम कर रहे थे ना, ये खास अपने जहां बापा होते हैं अपने मकतब की किताबें आप साथ ले गए थे इस्लामाबाद में तकसीम करने के लिए। क्या बात है, ये भी और ये अगर सफर जैसे बापा का सफर है और इस सफर से जो सफर करने वाले हैं वो मदनी फूल लेते जा रहे हैं, लेते जा रहे होंगे, तो ये के साथ साथ लंगर रसाइल हर जगह कितने काम आते हैं। और इसमें भी देखे एहतमाम ये था कि चूंकि उर्दू किताबें थी तो जो उर्दू समझने वाले थे उनको बांटी जा रही थी, अच्छा अच्छा, दीगर तोहफे उनको बांटे जा रहे थे जो वहाँ के मकामी थे, कौन सी चीज किसको तकसीम करनी है, फिर जो हमारे मदनी इस्लाम भाई थे स्पेशली जो मदनी वहाँ मौजूद थे, फिर ये सबसे फारिग होने के बाद मदनियों को अकेले में अपने साथ अलग बिठाया था, सुभान अल्लाह, इनको अलग शफकतें मोहब्बत और प्यार अपने अता फरमाया कि ये मेरी कमाई है सर, माशाल्लाह ये उलमा है मदनी है, बहुत प्यारा वहाँ पर अमीर सुन्नत का एक इनके साथ अलग से शफकत और मोहब्बत का अंदाज था, और ये हमारे लिए एक सीखने का बहुत ज़बरदस्त जरिया है, जो मेरे जितने छोटे बड़े जो भी जिम्मेदार इस्लामी भाई दुनिया भर में सफ़र करते हैं, अमीर ने सुने थे सफ़र में बहुत अच्छी तकसीम रखी थी, जो मकामी लोग थे नेशनल पीपल्स उनको उनके मुताबिक खसूसियत दी,
जो पाकिस्तान से गए थे उनको उनके हिसाब से खसूसियत देना, और जो उलमा होते हैं हमारे मदनी होते हैं इनको इनके हिसाब से खसूसियत देना, दीगर उलमा जो आते हैं उनको इनके हिसाब से खसूसियत देना। असल में ये मैंने आपको अर्ज़ की थी ना कि अमीर सुन्नत को अल्लाह ताला ने बड़ी अक्ल से नवाजा है, आप बड़े अक्लमंद हैं अल्लाह की रहमत से, बहुत अक्लमंद है, अल्लाह ताला ने आपको बड़ी अक्ल और जहानत से नवाजा है। और किस वक्त किसके लिए कौन सा अंदाज इख्तियार करना चाहिए उसके लिए बहुत इमीडिएटली आप अटेम कर जाते हैं, वरना बादों का गौर करने में कहते हैं कि वो गाड़ी निकल गई। रिवायत में भी है ना, अंजिलुन नासा मनाजिला, लोगों से उनके मर्तबे के मुताबिक सुलूक करो, तो वो इस तरह होता था। तो ये हर एक हम में से हर एक के लिए बड़ी खूबसूरत बात थी। फिर संजीदगी, रिक्कत, कुफले मदीना, जबान और आंखों की हिफाजत, जोक व शौक, कलाम, याद मदीना, जोक मदीना, जिक्र मदीना, सोजे मदीना, और साथ में तरबियत, तरबियत, शरे रहनुमाई, तंजीमी रहनुमाई, मदनी मशवरे, मुलाकातें, सफ़र, दौरा, तोहफे, तहाइफ वगैरह, मुलाकात, ये पूरा एक कहते हैं कि पूरा पैकेज है, एक बुकेट तैयार होता है ना, फ्लावर बुकेट तैयार होता है, उसके अंदर रंग बिरंगे खूबसूरत से मैच किए हुए फूल होते हैं, उन फूलों के रंग भी जो है ना वो एक दूसरे से मैच किए हुए होते हैं, जिससे उस गुलदस्ते की खूबसूरती और बढ़ जाती है। फूल वैसे खूबसूरत होता है, लेकिन इस पूरे बुकेट के अंदर, पूरे गुलदस्ते के अंदर किस रंग के साथ किस रंग का फूल पेश करना है, साथ करना है, जिससे इसका हुस्न बढ़ जाए, ये अल्लाह ताला जिसे नवाज है। तो ये एक मक्की, मदनी, बगदादी और रजवी गुलदस्ता, अजमेरी, अल्लाह अल्लाह, जियाई फूलों का एक बड़ा प्यारा गुलदस्ता था, और फिर इसमें अत्तार की जो खुशबू निकलती थी, क्या बात है मदीने की। तो ये हम सब के लिए इसमें सीखने का बहुत कुछ है। ऐसा कुछ नाज़रीन को भी मौका दे दें, अगर मदनी चैनल के नाज़रीन दे दें जी, जो कॉल्स आई हैं चाहेंगे हम कि इस मौके पर इंक्लूड किया जाए। साउथ अफ्रीका से बोल रहा हूँ, सबसे पहले अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ कि उसने हमें ये मौका दिया कि हमने अपनी इन जागती आंखों से अपनी पीर और मुर्शिद का दीदार किया। कष्ट तो ये है कि हमारे लिए ये बहुत ही सआदत की बात है, मगर अब भी जैसे यकीन नहीं आता कि हमारे पीर और मुर्शिद यहाँ साउथ अफ्रीका तशरीफ लाए थे। अल्लाह हमारे पीर और मुर्शिद के इल्म और अमल में बरकतें अता फरमाए, उनका साया ताबे तक हमारे सर पर कायम दायम फरमाए। मैं नियत करता हूँ इंशाल्लाह हर रोज दो दर्स दूंगा या सुनूंगा, हर माह 3 दिन मदनी काफिले में सफर करूंगा। इंशाल्लाह दुआ करना हमें इस मदनी माहौल में इस्तिकामत मिल जाए। आमीन। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। वालेकुमुस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। वालेकुमुस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। माशाल्लाह साहब, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह अला कुल्ली हाल। हाजी साहब आप खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। आप भी बापा से दूर हो, मैं भी बापा से दूर हूँ, जो हाल होगा वो हाल होगा। बापा हमारे करीब है, दुआ करें मेरी भी ये कैफियत बन जाए। मैं दूर हूँ, तुम तो हो मेरे पास। हाजी साहब, पापा जान की अन अनाउंस्ड और अचानक तशरीफ आवरी हम सब के लिए एक बहुत बड़ा सरप्राइज था। पापा की आमद की खबर पर इस्लामी भाइयों के होश उड़े हुए थे। एक इस्लामी भाई ने कार के 2 एक्सीडेंट कर लिए, कई इस्लामी भाई अपने को दांत काट काट कर फील करते थे कि कहीं ख्वाब तो नहीं देख रहे, और कुछ इस्लामी भाई ऐसे थे जो यानी जज्बात पर काबू नहीं पा सके और घंटों तक रोते रहे।
और अवाम व खवास खसूसन उलमा इकराम ये सवाल बार बार करते थे कि ये कैसे मुमकिन हुआ कि पापा साउद अफ्रीका तशरीफ। भाई साहब अल्हम्दुलिल्लाह मुझे कई बार पापा की सोहबत नसीब हुई है, लेकिन इतना करीब से पापा को पहली बार देख। पापा हर वक्त तरबियत फरमाते हैं, इल्मे दीन के मोती लुटाते ही रहते हैं, हलाल और हराम और जायज और नाजायज के मामले में पापा की गहरी नजर काबिले रश्त। और आज के दौर में ऐसे अफराद ऑलमोस्ट नजर नहीं आते। दुनिया और दुनिया की लज्जतों से बेरगबती, ये हमारे बापा का तुर्रा इम्तियाज है। साउथ अफ्रीका खूबसूरत मुल्क है, दुनिया भर से लोग यहाँ पर सैर व सियाहत के लिए आते हैं, लेकिन बापा को हमने ऐसा पाया कि उन्हें खूबसूरत नज़ारों में कोई दिलचस्पी नहीं है, बल्कि बापा पर सिर्फ एक ही धुन सवार है कि सारे मुसलमान नेक हो जाएं, जन्नत में चले जाएं, गैर मुस्लिम मुसलमान हो जाएं, इस्लाम का बोलबाला हो जाएं। पापा को मैंने मुसलमानों का बहुत जबरदस्त खैर खा पाया, और पापा के कुफले मदीना के क्या कहने। ऐसा पोर्ट पर देखकर कभी ऐसा महसूस होता था जैसे कोई नाबीना शख्स किसी के सहारे से और रहनुमाई से चलता, बिल्कुल ना इधर ना उधर किसी तरफ देखना बिल्कुल आपकी वो आदत में नहीं। और फिर बापा की मुलाकातों की क्या कहने, मिलन सारी हर आने वाले का उसकी शायान शान खैर मकदम, उलमा इकराम से मोहब्बत उनका एहतराम, अपने मुरीदों और अहले मोहब्बत की दिल जोई, बल्कि हर इस्लामी भाई की दिल जोई, ये मैंने बापा में देखी कि कूट कूट कर भरी हुई है। आज साहब आपको याद होगा जब ये मशवरा हो रहा था कि बापा के आने जाने का किसी को पता ना चले, तो बापा ने फरमाया कि मैं अपने मुरीदीन और अहले मोहब्बत से मिले बगैर कैसे चला जाऊं। इस पापा ने फरमाया कि इसमें रिस्क जरूर है, लेकिन मैं तो सब से मिलकर जाऊं। और फिर पापा ने इशारा फरमाया कि नहीं मिलूंगा तो उनका दिल दुखेगा और मिलूंगा तो उनका दिल खुश हो जाएगा। एंड वी साउथ अफ्रीकन्स वी से थैंक यू वेरी मच पापा जान, you came to our country and you blessed us with your mulaqat. aap yahan the to yahan bahar aati thi, aap tashreef le gaye sab suna suna. allah baba aap phir tashreef laiye, na sirf south africa balki puri duniya ko nawaz dijiye, duniya bhar ke musalman baba aapse bahut mohabbat aur aapki ziyarat उनकी आंखें तरस रही हैं। बापा आपने मुख्तलिफ खुतों के सफर के हवाले से फतेह बाब कर ही दिया है, तो चल मदीना का दरवाजा दीजिए। हजारों मुसलमान बापा आप माइयत में अब सुबह में हज करना चाहते हैं, हजारों आशकार सरकारे द्वारा आपकी सोहबत में रहते हुए हाजिरी देना चाहते हैं। सुभानअल्लाह, मेरी साहब क्या कहने, माशाल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह बापा की तशरीफ आवने की से मदनी कामों में वाज़े तरक्की हुई है, इस्लामी भाई की मजीद कोशिशें फरमा रहे हैं और पापा की आंखें ठंडी करने की कोशिश कर रहे हैं, माशाल्लाह। और इंशाल्लाह ये स्ट्रगल जारी और सारी रहेगी, और आखिर में मैं अपनी तरफ से और यहाँ पहुंचने वाले तमाम आशकाने रसूल की तरफ से पापा को दावत देता हूँ और खास करता हूँ कि आप मा अहलो अया साउथ अफ्रीका मुस्तकिल तशरीफ ले आए, यहाँ रिहायश इख्तियार फरमा लें और यहीं से अपने
सारे मदनी काम करें, ऐ काश कि ऐसा हो जाए, आमीन। जी हाजी साहब, मैंने जो मेरे दिल में बातें थी, मारूसात थी, वो मैंने अर्ज कर दी। जज़ाकअल्लाह, माशाल्लाह, बड़ा जामे प्यारा कलाम किया। सुभानअल्लाह। इधर बापा सुते होंगे और हमारे पास जी क्या फरमा रहे हैं? मुझे उम्मीद है बापा सुन रहे होंगे और हमारी दरख्वास्त को कबूल फरमाएंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह करे ऐसा हो कि बापा हमारी किस्मत की ये जो आपकी जो कैफियत और तमन्ना इल्तिजाएं, ये आप बज़ाहिर एक मदनी चैनल के सामने बैठकर सुन और देख रहे हो, इसका मैं इल्म तो नहीं रखता। अलबत्ता ये ज़रूर है कि इस तरह की कैफियतें अमीर सुन्नत तक पहुंचाने की कोशिश की गई है कि साउथ अफ्रीका वालों की इस वक्त क्या पोजीशन है। आपको अमीर सुन्नत का मकतूब भी तशरीफ लाया है। जी हाजी साहब, मकतूब तशरीफ लाया, इज्तिमात में पढ़ा भी गया था अल्हम्दुलिल्लाह। वो क्या लिखा गया, अगर वो भी बयान हो जाए इंशाल्लाह। हाजी साहब, मैं इंग्लिश में हाजी बापा का मकतूब जो है वो मैं बयान करता हूँ, फिर जैसे आपने फरमाया था कि उसका तर्जमा उर्दू में भी इंशाल्लाह जैसे हुक्म होगा मैं पेश कर दूंगा। आप जी बापा की तहरीर पहले, आप पहले उर्दू में जो बापा ने लिखा है ना वो पढ़ दें। ठीक है हाजी साहब, मैं वो पेश करता हूँ ताकि हमारी उर्दू समझने वाले इस्लामी भाइयों को भी अंदाजा हो कि अमीर सुन्नत ने इनका किस अंदाज से शुक्रिया अदा भी किया और किस तरह इनको नेकी की दावत भी पेश की। और मदनी चैनल के नाजरीन, अमीर सुन्नत के ये मदनी फूल सिर्फ साउथ अफ्रीका वालों के लिए नहीं है। मेरा आपसे मदनी इल्तिजा है, इस वक्त दुनिया में जहाँ जहाँ दावत इस्लामी वाले देख और सुन रहे हैं, इजतमाई तौर पर, इनफरादी तौर पर, अमीर सुन्नत ने जो साउथ अफ्रीका वालों से तवक्कुआत वाबस्ता की हैं, वो तवक्कुआत पाकिस्तान समेत दुनिया के हर दावत इस्लामी वाले से वाबस्ता कही जा सकती है। लिहाजा इसे हर इस्लामी भाई इस अंदाज से सुने कि ये अमीर अल सुन्नत गोया के मुझसे बराह रास्त इरशाद फरमा रहे। जी हमीदी साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सगे मदीना मोहम्मद इलियास अत्तार कादरी रजवी औफियानहो की जानिब से मुबल्लिगे दावत इस्लामी मेज़बानी अत्तार, मेरे मीठे मीठे मदनी बेटे अबू मुश्ताक हाजी मोहम्मद असलम फैज़ु खुशतरी सल्लमहुल कवी और दावत इस्लामी साउथ अफ्रीका के जुमला जिम्मेदारान की खिदमतों में तबलीग दीन की खातिर ताइफ में ज़ख्मी होने वाले सैयदुल मुबल्लिगीन रहमतुल आलमीन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की खून आलूद नालैन मुबारकैन की यादों से मालामाल। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि अला कुल्ले हाल। राह खुदा में पत्थर खाए खून में नहाए ताइफ में, दीन का कितनी मेहनत से काम आपने ए सुल्तान किया। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद व सहबिही व सल्लम। अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल अच्छी अच्छी नियतों के साथ साउथ अफ्रीका के बाज इलाकों में लोडियम पिटोरिया जोहन्सबर्ग और सूफी नगर दरबन में मुख्तसर सी हाजिरी की सआदत मिली। 23 जमादियुल उखरा ता यकम रजबुल मुरज्जब 1435 ब मुताबिक 22-29 अप्रैल 2014 सफ़र की तरकीब रही। इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल साउथ अफ्रीका वालों की मेहमान नवाजी और खिदमात याद रहेंगी। अल्लाह ताला आप सबको माँ खानदान जन्नतुल फिरदौस में बेहिसाब दाखिला नसीब फरमाए, आमीन। लोडियम का मदनी मशवरा मदीना मदीना था। तैयारी के लिए एक दिन से भी कम वक्फा मिलने के बावजूद फैजान मदीना जोहन्सबर्ग के अंदर होने वाला अजीम शान मदनी मुजाकिरा सद करोड़ मरहबा। अल्हम्दुलिल्लाह हाजरीन की तादाद अच्छी खासी थी और काफ़ी पुरसोज माहौल मैसर आया। सूफी नगर डरबन का इज्तिमा, मुलाकातें, सहरियाँ और इफ्तारियाँ भी यादगार थीं। आन की आन में कसीर तादाद में आशिकान रसूल का जमा हो जाना,
इस हुस्न जन का बायस है कि आप हजरात ने यहाँ खूब कोशिशें की हैं और माशाल्लाह मुसलमानों में इस्लाम का जज्बा बेदार किया है। बेशक ये फितरी अमर है कि जब बाहर मुल्क से कोई मुबल्लिग या मदनी काफिला आता है तो जोश व खरोश पैदा होता है। ऐसे मौके पर मकामी जुम्मेदारान में से कामयाब तरीन जुम्मेदार वही होता है जो आ जाने वाले इस आर्जी जोश व खरोश से दीन के मदनी कामों का मुस्तकिल फ़ायदा उठा ले। लिहाजा तमाम जुम्मेदार इस्लामी भाइयों की खिदमत में हाथ जोड़कर मदनी इल्तिजा है कि मौका गनीमत जानते हुए दावत इस्लामी के 12 मदनी कामों की धूमें मचा दीजिए। बिलखसूस हफ्तावार इज्तिमाआत के शुरका, मदरसतुल मदीना बालिगान, मदनी काफिलों, मदनी इनामात के आमिलों, फैजान सुन्नत का दर्स देने वालों वगैरह की तादाद में अच्छा खासा इजाफा फरमा दीजिए और मेरी दिलजोई के लिए मुझे खुशखबरियां मेल कीजिए। याद रहे माह रमजान अल मुबारक 1435 के 30 रोजा एतकाफ के लिए 313 आशकान रसूल आलमी मदनी मरकज फैजान मदीना बाबुल मदीना कराची लाने का हदफ आपने पूरा करना है। जहे नसीब इसी में से 12 दिन के मदनी काफिले और 63 दिन के मदनी तरबियती कोर्स के लिए भी इस्लामी भाई अता हो जाएं। अल्हम्दुलिल्लाह मुझे साउथ अफ्रीका में भी सुन्नतों की बहारें देखने की तड़प है, लिहाजा सच पूछो तो मुझे आप सब की तशरीफ आवरी का अभी से इंतजार है। या अल्लाह मेरे साउथ अफ्रीका के दीवानों के दीदार से रमजानुल मुबारक में मुझे महरूम ना करना, आमीन। अल्लाह ताला मुझे आप सबको अपने दीन की खिदमत के लिए चुन ले और हमें बेहिसाब बख्शे, आमीन। बिजाही नबी अल अमीन सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। आह अल मौत। तमाम मुबल्लिगीन व मुबल्लिगात ये जहन में रखें कि मदनी काम सिर्फ नरमी से ही करना है। जहां आपने सख्ती की खा वो मदनी काम के लिए ही क्यों ना हो और गुस्से में किसी को झाड़ा, बस समझो कि काम खराब हुआ, सामने वाले का दिल दुखा और गुनाहों का दरवाजा खुला। आजजी के पैकर बने रहिए, इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल बुलंदी से सरफराज होंगे। अगर अपने आप को कुछ समझेंगे तो आपके पास जो कुछ है वो भी शायद जाता रहे। मोहब्बत करना सीखिए, मोहब्बत मिलेगी। हर हाल में नमाजों की पाबंदी कीजिए और हो सके तो इनफरादी कोशिश के जरिए रोजाना किसी एक बेनमाजी को नमाजी बनाइए। आह अल मौत। गुज़िश्ता हफ्ते 5 रजबुल मुरज्जब 1435 हिजरी मदनी चैनल पर मदनी मुजाकरे में बशमूल घर दर्स रोजाना 2 दर्स फैजान सुन्नत देने या सुनने की भरपूर तरगीब दिलाई गई। अल्हम्दुलिल्लाह कई अराकीन शूरा के भी 2 दर्स रोजाना देने या सुनने की नियतों के पैगामात मौसूल हुए। खुसूसन एक रुकने शूरा ने रोजाना 4 दर्स की मैं जरा पेज बदल रहा हूं, नियत का SMS भेजकर कल्बे अत्तार को ठंडा किया। साउथ अफ्रीका के जुम्मेदारान की तरफ से ताहाल मुझे कोई नियत मौसूल नहीं हुई। तमाम इस्लामी भाई और इस्लामी बहनें रोजाना 2 दर्स देने या सुनने की नियतें कीजिए। इनमें रोजाना एक घर दर्स होना जरूरी है ताकि घर में मदनी माहौल बनाया जा सके। हर इस्लामी भाई और इस्लामी बहन की खिदमत में मदनी इल्तिजा है। जो पढ़ना जानते हैं वो नमाज के अहकाम, फैजान सुन्नत जल्द अव्वल, गीबत की तबाहकारियां, नेकी की दावत और कुफरिया कलिमात के बारे में सवाल जवाब का 12 माह के अंदर अंदर मुतालिया कर ले। अगर इसकी नियतें मुझे मिलेंगी तो दिल खुश होगा और आपको इसका सवाब मिलेगा। याद रहे हर साल शाबानुल मुअज्जम में फैजान रमजान का मुतालिया करना होता है, लिहाजा ये भी कर लीजिए। एतकाफ के लिए आने वालों को फैजान रमजान में शामिल फैजान एतकाफ गौर से पढ़ लेना जरूरी है। मैं आप सबको अपने ईमान पर गवाह करता हूं और अपने तमाम पिछले गुनाहों से तौबा करता हूं। नीज
نہایت لجاجت کے ساتھ عرض ہے کہ دنیا کا بڑے سے بڑا یا چھوٹے سے چھوٹا جو بھی حق میں نے آپ کا ضائع کیا وہ معاف فرما دیجئے۔ اگر ملاقات وغیرہ کے دوران میرے کسی بھی انداز سے آپ کا دل دکھ گیا ہو تو مجھے معافی کی اراد دے دیجئے، میں اور توبہ کرتا ہوں۔ آپ سب کی خدمات میں مدنی التجا ہے کہ میری بے حساب مغفرت کے لیے دعا فرماتے رہیے۔ نیکی کی دعوت دیتے ہوئے خوف خدا سے رو پڑے، یہ سرخی ہے اور اس سرخی کے تحت امیر اہل سنت لکھتے ہیں۔ نیکی کی دعوت صفحہ 62 پر ہمارے بزرگان دین رحمہم اللہ المبین نیکی کی دعوت دینے کا کوئی موقع ہاتھ سے نہ جانے دیتے۔ اگر راہ چلتے بلکہ دوران سفر بھی موقع ملتا تو نیکی کی دعوت ارشاد فرماتے۔ چنانچہ حضرت سیدنا ابراہیم بن بشار علیہ رحمت اللہ الغفار فرماتے ہیں کہ میں فسوی علیہ رحمت اللہ القوی کے ہمراہ ملک شام کی طرف جا رہا تھا کہ راستے میں ایک شخص لپک کر آپ رحمت اللہ تعالی علیہ کے سامنے آیا اور سلام کرنے کے بعد عرض کرنے لگا، یوسف مجھے کچھ نصیحت فرما دیجئے۔ یہ سن کر آپ رحمت اللہ تعالی علیہ رو پڑے اور نیکی کی دعوت پیش کرتے ہوئے فرمایا، اے بھائی بے شک شب و روز کا جلد جلد آنا جانا آپ کے بدن کے گھلنے، عمر کے ختم ہونے اور ہر دم موت کے قریب سے قریب تر ہوتے چلے جانے کا پتہ دے رہا ہے، اس لیے میرے بھائی آپ کو اس وقت تک ہرگز مطمئن ہو کر نہ بیٹھ رہنا چاہیے جب تک کہ اپنے اچھے خاتمے کا معلوم نہ ہو جائے، نیز یہ پتہ نہ چل جائے کہ جنت میں جانا ہے یا جہنم ٹھکانہ ہے، اور یہ خبر نہ ہو جائے کہ آپ کا پروردگار عز و جل آپ کے گناہوں اور غفلتوں کی وجہ سے ناراض ہے یا اپنے فضل و رحمت کے سبب آپ سے راضی ہے۔ اے کمزور انسان اپنی اوقات مت بھولیے، آپ کا آغاز ایک ناپاک قطرہ ہے جبکہ انجام سڑا ہوا مردہ۔ اگر ابھی یہ نصیحت سمجھ نہیں بھی آ رہی تو ان قریب سمجھ میں آ جائے گی۔ یہ فرما کر آپ رحمت اللہ تعالی علیہ رونے لگے اور وہ شخص بھی جذبات تاثر سے رونے لگا۔ راوی کہتے ہیں ان دونوں کو روتا دیکھ کر میں بھی رونے لگا، یہاں تک کہ وہ دونوں بے ہوش ہو کر گر گئے۔ مجھے سچی توبہ کی توفیق دے دیں، پے تاجدار حرم یا الہی، جو ناراض تو ہو گیا تو کہیں کا رہوں گا نہ تیری قسم یا الہی۔ مدنی التجا، ممکن ہو تو یہ مکتوب ہر ذمہ دار اسلامی بھائی اور اسلامی بہن کو پہنچا دیا جائے، اس جہاں تک ممکن ہو ساؤتھ افریقہ کے ہر ہفتہ وار اجتماع میں پڑھ کر سنایا جائے۔ الموت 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 والسلام مع الاکرام۔ کچھ نیکیاں کمالے جلد آخرت بنا لے، کچھ بھی نہیں بھروسہ اے بھائی زندگی کا۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد طالب غم مغفرت۔ اور پاپا کی دستک۔ ماشاءاللہ حمیدی صاحب، آپ نے اردو میں ہمیں یہ مکتوب پڑھ کر سنایا، یقیناً اس میں ہم سب کے لیے سبق کے، نصیحت کے اور عبرت کے کئی مدنی پھول بیان کیے گئے ہیں۔ اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ اس سے پہلے کہ میں آپ سے انگریزی میں اس کا ٹرانسلیشن لوں، آپ ہمارے ساتھ لائن پہ رہیے گا۔ میں چاہ رہا ہوں کہ آگے جو میرے سنن کے سفر کے مناظر ہیں، پہلے کچھ وہ مناظر دکھا دیں، اس کے بعد انشاءاللہ تبادلہ ہم آپ کو دوبارہ آپ کی زیارت کرنے کی کوشش کریں گے۔ آپ لائن پہ رہیے گا ہمارے ساتھ، آپ لائن پہ رہیے گا۔ آپ بھی دیکھیے کہ یہ جو سفر ہمارا جو ہوا پریٹوریا میں، جو مدنی مشورہ و اسلامی بھائیوں کا، اس کے بعد امیل سنت کی جو مصروفیت تھی، آئیے مدنی چینل کے ناظرین آپ کو وہ مصروفیت کے کچھ مناظر دکھا دیں۔ عطاریوں کی منزل روشن ہے، اسے دیکھ لو۔ عطاریوں کی منزل روشن ہے،
सहलार है अतार है अतार है वो काफिला सालार है अतार है अतार है। अल्हम्दुलिल्लाह आज जोहान्सबर्ग में मदनी मुदाकरा हमारा क़याम लोडियम पेरिटोरिया में तो अल्हम्दुलिल्लाह हम जोहान्सबर्ग की तरफ रवान दवा है और इंशाअल्लाह जोहान्सबर्ग के फैज़ान मदीना में मदनी मुदाकरा है और उम्मीद है कि साउथ अफ्रीका के मुख्तलिफ शहरों से इस तवाई काफिलों की सूरत में उसमें शरीक हुआ इंशाअल्लाह। ये भी उम्मीद है कि इंशाअल्लाह तरफ के ममालिक से भी इस्लामी भाइयों की आमद की इतलात है इंशाअल्लाह। मदनी मुज़ाकरा भी है, मदनी मुज़ाकरे के बाद इंशाअल्लाह हम मुलाकात की भी तरकीब इंशाअल्लाह फिर इंशाअल्लाह रोज़ा रखने वाले खुश नसीब उम्मीद है कि सहरी भी करेंगे। कल लोडियम में भी अल्हम्दुलिल्लाह वो मदनी मशवरा हुआ था साउथ अफ्रीका के मुख्तलिफ शहरों से ईसाई भाई तशरीफ लाए थे, सहरी की भी तरकीब हुई थी और कई ईसाई भाइयों ने अल्हम्दुलिल्लाह रोज़ा रखने की नीयत का भी इजहार फरमाया था। तो इंशाअल्लाह साउथ अफ्रीका में भी रोज़ों की बहारें, नेकी की दावत की बहारें, मदनी काफिलों की बहारें इंशाअल्लाह। ईसाई भाइयों में काफ़ी जोश व खरोश देखा गया। अत्तारियों की मंजिल रोशन है उसे देख लो, अत्तारियों की मंजिल रोशन है उसे देख लो, रोशन है काफिला सालार है अतार है अतार है वो काफिला सालार है अतार है अतार है। हम खूब मसाजिद के लिए करते रहे काम, या रब जज़्बा रहमत तेरी है आम। बेखार वो गुलजार है अत्तार है अत्तार है, बेखार वो गुलजार है अत्तार है अत्तार है, फूलों का वो अंबार है अत्तार है अत्तार है, फूलों का वो अंबार है अत्तार है अत्तार है। ये अमीन अहले सुन्नत जोहान्सबर्ग में रॉबर्ट शेम एक मकाम है, वहाँ पर फैज़ान अत्तार मस्जिद ज़ेर तामीर है, बहुत मौके की जगह है और गालिबन हो सकता है कि शायद वहाँ पर इन्होंने नमाजों का आगाज़ भी कर दिया हो। तो ये वहाँ कुछ दुआ वगैरह का सिलसिला हुआ, उसके बाद फिर अमीर अहले सुन्नत उस मदनी मुज़ाकरे की तरफ गए जो दुनिया भर में भी देखा गया। इससे पहले के मैं मज़ीद चले थे वो मदनी मुज़ाकरे में जो अमीर सुन्नत की आमद हुई जोहान्सबर्ग फैज़ान मदीना में, आइए उसके मनाज़िर भी देख लेते हैं। हम मुसलमान और इस्लामी अकीदा यह है कि
मुसलमान की रूह ये अल्लाह ताला जिस तरह चाहे उस पर कर्म फरमाए तो उसके मुख्तलिफ मकाम आते वहाँ ये रहती है, और इसके सबसे आला मकाम वो है आला इंडिजिन। तो आला इंडिजिन में औलिया किराम अंबिया किराम की अरवा ना नेक सालेहीन की, और किसी की पिराबेल जमजम शरीर के कुएं पर होती है, किसी तो इस तरह मुख्तलिफ मकाम पर ये रूहें तशरीफ फरमा होती है। और मुसलमान की रूह अल्लाह तबारक व तआला के चाहे से उसकी इजाजत से आमद और रफ्त भी करती है। जैसे कि रिवायतें हैं कि वो रूह अपने घर पर आती है और ईसा ने सवाब का मुतालबा करती है घर वालों से कि मुझे कुछ पढ़ कर ईसा ने सवाब करो या किसी तरह भी मुझे सवाब दे दो। तो अब ये कि वो मुख्तलिफ रिवायतें उसकी ये है मुसलमान की रूह, ठीक है ना। अब रहा गैर मुस्लिम काफिर की रूह, वो कैद कर ली जाती है यहां तक कि इसका जो बदतरीन मकाम है वो सिज्जीन, उसमें ये कैद होती है बाहर नहीं आ सकती। तो जो रूह भटकेगी तो लामौला उसको तो मतलब आजाद होना चाहिए, तो काफिर की रूह तो आजाद होती नहीं। तो यह दोनों सूरत है, और रूह किसी को तकलीफ नहीं देती। मुसलमान की रूह अगर आना जाना करती भी है तो वो किसी को सताती नहीं है, वो सताई भी नहीं। और काफिर की रूह तो वो आना जाना कर ही नहीं सकती, तो वो कैसे भटकेगी और कैसे किसी को तकलीफ पहुंचाएगी। तो ये इस तरह के जो मामला होते हैं ना रूह भटकती है, तो ये रूह नहीं होती, ये जिन होता है, ये शरीर जिन्नात होते हैं। मैंने की दावत की धूम मचा, मैंने की दावत की धूम मचा, मैंने की दावत की धूम से पहले के उस मकतूब का इंग्लिश ट्रांसलेशन लें और मजीद मनासिर दिखाएं, आइए पहले कुछ हम मद्दी चलें के नाज़रीन की ऑडियो रिकॉर्डेड कॉल्स ले लेते हैं जो इस सिलसिले से मुतालिक अगर हमें मिली हो और आवाज़ हमारी समझ में आ जाए जरा इस तरह चला दीजिएगा। मोहम्मद अली इस्माइल अत्तारी, बरेली कबीना, निगाने कबीना, सूफी नगर, डर्बन, साउथ अफ्रीका। पापा जान, आई मेक इंटेंशन इंशाल्लाह अज़ वजल टू ट्रैवल ऑन 3-day मदनी काफिला एवरी मंथ इंशाल्लाह अज़ वजल। आई आल्सो मेक इंटेंशन टू गिव 2 दर्स इंशाल्लाह, वन एट होम एंड वन इन द लोकल मस्जिद इंशाल्लाह अज़ वजल, एंड रीड द बुक ऑन डेट बाइटिंग इंशाल्लाह अज़ वजल। हम्बल रिक्वेस्ट पापा जान टू प्लीज मेक दुआ फॉर ऑल द इस्लामिक ब्रदर्स इन साउथ अफ्रीका इन डर्बन, एंड प्लीज प्लीज कम बैक टू साउथ अफ्रीका पापा जान, वी मिस यू अ लॉट। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। माशाल्लाह ये नीयतें इन्होंने गालिबन की हैं, और चलाइए। कि मैं साउथ अफ्रीका के शहर मोकोपानी में रहता हूँ, मेरा नाम नूरुद्दीन है। पापा साउथ अफ्रीका के शहर जोहानिसबर्ग में फैजान मदीना में आए थे, तो हमारे निगरान की मेहरबानी से अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने हमें बुलाया और हम गए वहाँ पर, और ये सबसे बड़ी खुशकिस्मती है हमारी कि हमने उनको रूबरू मिले और मुसाफा किया उससे, और अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला फिर उनको साउथ अफ्रीका में लाए और हमारे शहर मोकोपानी में उनको लाए जहां हम रहते हैं। और इस वक्त हमारे शहर में कोई सुन्नी मस्जिद है नहीं, लेकिन अभी जगह ले ली गई है। बस बापा से एक दिली दुआ है कि वो दुआ करें कि वो मस्जिद आबाद हो जाए, और बापा की बारगाह में अर्ज है
कि बिलखसूस बिलखसूस हमें हमारे आल औलाद हमारे वालदेन सब को इस्तेकामत वाली दुआ दे हमें और बापा को अल्लाह ताला आफियत वाली लंबी उम्र अता फरमाए। आमीन। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु। मीठे मीठे प्यारे प्यारे साईं भाइयों मदी चैनल के नाजरीन मनाजिर आप देख रहे हैं मेरे लिए सुन्नत के। अभी डरबन की रवानगी बाकी है, अभी हम डरबन नहीं पहुंचे और ये जोहान्सबर्ग में फिर बड़ी रिक्कत अंगेज माशाल्लाह मुलाकात और बड़े प्यारे मनाजिर थे ना। बापा जान तशरीफ ला रहे हैं और जागीर की तरफ तो खब्बे से खब्बा छिल रहा था और ऐसा ये नहीं कि रश। असल में ये जैसे रात आपने वो देखा मेरे सुने जो इत्तेकाफ की तैयारी के मदनी फूल दे रहे थे जी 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 जी, बस उसी वक्त ये तय हुआ कि फिर हम रात को फैदान मदीना आ रहे मदनी मुजाकरा वहाँ से करेंगे। अरे वाह भाई वाह। और सुबह को गोया कि इन्होंने मुझे बाकायदा वहाँ वो लोग मिले हैं रात 12 बजे के बाद जोहान्सबर्ग फैदान मदीना में रात 12 बजे के बाद वो लोग मिले कि हमें अभी पता चला कि बापा आए हुए हैं और हम अभी पहुंच गए। अरे वहाँ जब कम्युनिकेशन पहुंचाते इतना टाइम लगता है लेकिन ये माशाल्लाह बात ये है कि इत्र की बोतल खुले अल्लाह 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 वो खुशबू ना आए। हर इस्लामी भाई को चाहिए दादा साहब वाले को अपनी नाक खुली रखे कहीं किसी वक्त भी इत्र की बोतल खुल सकती है। फिर ना कहिएगा कि हमको खुशबू देर से पहुंची। अरे देख ले आप यूके में भी खुल सकती है यूएसए में भी खुल सकती है। आप आशा ना दें कहाँ खुल सकती है पाकिस्तान में खुलती है बाबुल मदीना में खुलती है कहीं भी खुलती है। अल्लाह अल्लाह तो इत्र की बोतल तो इत्र की पाक की खुशबू अल्लाह वो इत्र ऐसी तो ये तार के पास तो कई इत्र होते हैं तार की खुशबू खिले और आए ना नाक खुली होनी चाहिए वरना ये ना कहिएगा कि हमको पता ना चला। पता चल जाता है अगर नाक खुली हो क्योंकि हज़ारों को पता चलता है यहाँ तक के साउथ अफ्रीका के बाहर से पता चला और उनकी आने की थे मोज़ाम्बिक से बाकायदा इस्लाम भाई आ गए और भी मुख्तलिफ ममालिक से इस्लाम भाई के इत्तला थी लेकिन चूँकि हम हमारी मतलब के वो यूँ समझिए कि स्टे इतना हम नहीं ले पा रहे थे। सही है सही है। तो ठीक है सो स्टे चूँकि हम ज़्यादा नहीं ले पा रहे थे लिहाजा ये एक यूँ समझे कि हम फास्ट ट्रैक पर थे। ठीक है स्टे कम और तब यानी कि जदवल भी ज़ाहिर है बहुत टाइट होगा और फिर यानी नए नए असाइनमेंट्स जैसे ये एकदम मदनी मुजाकरा ये सब असल में क्या है कि ये जो तैयारी थी ये भी मैं साउथ अफ्रीका जोहान्सबर्ग वालों को मुबारकबाद दूंगा कि एक अचानक और इमीडिएटली माशाअल्लाह इन्होंने लाइव मदनी मुजाकरे का अरेंजमेंट किया और इन्होंने मतलब कि इतना वो जो भी सेटअप अभी आपने देखा ये इन्होंने किया तादाद तो जमा के साथ साथ माशाअल्लाह शख्सियात उलमा ये भी नजर आ रहा है। मैं आपको आइए हमारे बाद इस्लामी भाइयों के वीडियो तासुरात है माशाअल्लाह मैं आपको वो वीडियो तासुरात चंद दिखाता हूँ उसके बाद इंशाअल्लाह फिर अमीर सुन्नत के डरबन के सफर की तरफ चलते हैं। चलिए मैं इंडिया गुजरात से साउथ अफ्रीका जोहान्सबर्ग में आया हूँ करीबन 2 महीने से आया हूँ। मैं अक्सर 5 टाइम की नमाज फैजान मदीना में अदा करता हूँ। शनिचर के दिन एक दिन ऐसा हुआ कि हजरत बाबा साहब यहाँ पर तशरीफ लाए आपका मुजाकरा बहुत अच्छा हुआ बहुत अच्छा मजमा था। साउथ अफ्रीका में आने के बाद पहला प्रोग्राम मैंने अपनी आंखों से देखा दिल बाक बाक हो गया मुझे बहुत खुशी हुई और मैं इंशाअल्लाह आपके इरशादात आपने जो कुछ बताया है उस पर अपनी जिंदगी में अमल करता रहूंगा और दूसरे भाइयों को दावत भी देता रहूंगा। अरे बाबा जान माय नेम इज मोहम्मद जुनैद खुशतरी अत्तारी अल्हम्दुलिल्लाह जोजल आई एम फ्रॉम साउथ अफ्रीका डर्बन। आई एम सो एक्साइटेड दैट यू हैड ब्लेस्ड अस and give us opportunity to make your ziyarat and put your mubarak feet in Durban, South Africa. I am still thinking this is a dream. Alhamdulillah, Azzawajal, I traveled in Madani Kafila last month and I had a dream that you came to South Africa, you came to visit me and mashallah, after 2 weeks, this Madani Bahar has come true and I still can't believe it that you really came to South Africa. I'm thinking, I'm still dreaming, but mashallah, Alhamdulillah, Azzawajal, we are all so excited. Our family is excited. The whole of Durban, South Africa are excited. So many people never get the chance to meet you, your Murideen. Please come back again, mashallah. We don't know how much to express our gratitude to you. We are so sad and depressed that you are... My name is Afzal Ahmed. I am from Sialkot,
का रहने वाला हूँ, पाकिस्तान का। पापा मैं 2001 में मैंने सादत हासिल की कि मैं आपका मुरीद हुआ पापा। मैंने सर पे मामा शरीफ बांध लिया पापा। मुल्तान के इत्मा से मैं वापस आया पापा, फिर उसी माहौल में उन्हीं दोस्तों में पापा चला गया। पापा माहौल से मैं दूर हो गया पापा, मैं इतना दूर हो गया कि मैं फिर गुनाह करने लगा पापा। थक गया हूँ गुनाह कर करके पापा। पापा पिछले दिनों जब आप साउथ अफ्रीका आए पापा, फिर मुझे सादत मिली कि मैं आपसे मिलूं। पापा जब आपको मिला तो मेरे दिल में प्यार आया कि पापा मैं अब गुनाह छोड़ दूंगा पापा। पापा उस दिन मैंने फिर मामा शरीफ आपके हाथों से बनवाया पापा। पापा मैंने दाढ़ी की नियत भी की पापा, मैं दाढ़ी नहीं काटूंगा पापा। पापा प्लीज आप मेरे हक में इस्तकामत की दुआ कीजिए पापा कि अल्लाह ताला तबारक व तआला मुझे नेक बनने की तौफीक अता फरमाए पापा। पापा मैं नेक बनना चाहता हूँ पापा। पापा प्लीज मेरे हक में दुआ कीजिए, मैं नेक बन जाऊँ। मेरा नाम कदीर है, पाकिस्तान से मेरा तल्लुक सियालकोट से है। तो साउथ अफ्रीका में जब मुझे हजरत साहब से ज़ियारत का नसीब हुआ तो इतना प्यारा इतना सुरूर आया कि मैं बता नहीं सकता कि मैं ऐसा पाकिस्तान में इतनी देर में रहा हूँ तो मेरे किस्मत में उनका दीदार नहीं था। जब मैं उनकी इधर से ज़ियारत की, इतना ख्याल आज तक मुझे इतना सुकून नहीं मिला कि जैसे उनका चेहरा मुबारक देखा, हाथ से हाथ मलाया, इतना सुकून है। अल्लाह का शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। जब उनसे मैंने हाथ मलाया उन्होंने मुझे दुआ दी, अल्लाह का शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कि मैं नमाज भी पढ़ रहा हूँ और अल्लाह का शुक्र है कि कारोबार में भी मेरे मोहम्मद फाद अजीम अतारी साउथ अफ्रीका के शहर प्रिटोरिया से। अल्हम्दुलिल्लाह इज्जत जल पापा जान साउथ अफ्रीका तशरीफ लाए, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत कुछ लूटने को मिला बापा जान से। अल्हम्दुलिल्लाह बापा जान की सोहबत मिली, दिल मदीना मदीना हो गया। अभी तक यकीन नहीं आता कि बापा जान साउथ अफ्रीका तशरीफ लाए थे। अल्हम्दुलिल्लाह बापा जान हर महीने 3 दिन मदनी काफिले की नियत की है। बापा जान इंशाल्लाह दोबारा साउथ अफ्रीका तशरीफ लाएं और दोबारा हमें अपनी बरकतों से नवाजें। मेरा नाम मोहम्मद हमाद अजीम अतारी, मेरा ताल्लुक साउथ अफ्रीका के शहर प्रिटोरिया से है। बापा जान साउथ अफ्रीका तशरीफ लाए, बहुत खुशी हुई बापा के मुजाकरों में मशवरों में शिरकत की। बहुत सादत की बात है हमारे लिए कि वो साउथ अफ्रीका तशरीफ लाए। मैं साउथ अफ्रीका के शहर प्रिटोरिया से अमीर हैदर अर्ज कर रहा हूँ। ये हमारे लिए बड़े एजाज की बात है कि अमीर अहले सुन्नत साउथ अफ्रीका तशरीफ लाए। अमीर अहले सुन्नत हमारे घर भी तशरीफ लाए और हमें खिदमत की सादत बख्शी और बेशुमार बरकतें हासिल करने का मौका मिला। अमीर अहले सुन्नत ने बहुत शफकत अता फरमाई और आपने अपने दस्ते मुबारक से मुझे और मेरे अहले खाना को मकतूब भी लिखा, जिसका मैं बेहद मशकूर हूँ। अल्लाह पाक उन्हें जजाय खैर अता फरमाए। मेरी अमीर अहले सुन्नत से आजाना दरख्वास्त है कि वो दोबारा जरूर साउथ अफ्रीका तशरीफ लाएं। माय नेम इज अनवर खान, आई एम फ्रॉम प्रिटोरिया साउथ अफ्रीका। आई मेट बापा मेट यू इन प्रिटोरिया। इट वाज नाइस हैविंग यू इन द कंट्री। यू आर अ वेरी हंबल पर्सन, वेरी रिस्पेक्टफुल पर्सन, एंड वी वुड लाइक इट इफ यू विजिट अस मोर ऑफन इंशाल्लाह इन द नियर फ्यूचर। पापा रिमेंबर अस इन योर दुआस इंशाल्लाह फॉर द मुस्लिम ब्रदर्स ऑफ दाऊद इस्लामी एज़ वेल, दैट दे ऑल दे वर्क बी to your satisfaction. My name is Ibrahim Atari from Lodium, Pretoria. Alhamdulillah, I had the privilege of traveling with Baba Jan to the Mani Muzakira in Johannesburg as well as the one in Durban. And we were blessed in South Africa for having Baba Jan here. And Baba Jan, please come back to South Africa. There are thousands and thousands of people that didn't have the opportunity of making mulaqat. And everybody wants to have the blessings of you, Baba Jan. Please make dua for us and for our country. And see you. We will see you here in the future. Inshallah, Azza wa Jal. My name is Muhammad Imran Atari from Pretoria, Lodium. I met you, Baba Jan, at Madani Mudakira in Jobek. I was very, very touched. It was my first time to see you. You have left us inspired. And we are hoping for more. As in English, they say that one drop of rain does not constitute a rain season. So if Baba Jan, if you can come and visit us again and again, our Africa will be blessed. Jazakallahu khairan
Baba Jan, I miss you so much. You came here and we need you more again and again. And I met you in Pretoria and Johannesburg. It was an inspiring moment and it was so beautiful that I enjoyed every moment of your life here. And I hope you can come back again. And we love you, love you, love you very, very, very much. MashaAllah. What a word. Alhamdulillah, Azza wa Jal. Bahut mohabbat. बहुत मोहब्बत का इजहार देखा और शायद ये कैसे कह रहे हैं अभी भी ऐसा लगता है कि जैसे ये ड्रीम में होंगे जैसे कि वो समिति साहब कह रहे थे ना कि ये बाज़ में तो अपने आप को जैसे चेक नहीं करते तो हम लोग ख्वाब तो नहीं देख रहे तो यूँ कभी शायद इन्होंने सोचा भी नहीं होगा कि साउथ अफ्रीका किन गलियों में जिनकी गाड़ियों में बैठे उन्होंने कभी सोचा भी नहीं होगा कि कभी ऐसा भी होगा कि मैं स्टेयरिंग में बैठा हूँ बाबा मेरे साथ की सीट पर बैठे होंगे ये कभी इनके ख्याल में भी नहीं होगा तो ये एक इन सब के लिए और मैं कहता हूँ दुनिया भर के इस्लामी भाइयों के लिए एक बहुत अच्छा अंदाज़ था अमीरे सुन्नत का साउथ अफ्रीका में सफ़र के में जो इस्लामी भाइयों के साथ मिलना हुआ इनके साथ जो मसरूफियत रही और वो जो डरबन में जो इज्तिमा हुआ ना उसमें जो रज़ा रज़ा हुआ है अरे वाह प्रे रज़ा रज़ा हुआ है मदीना मदीना हुआ है उसमें ख़ास वजह क्या रज़ा रज़ा करने के लिए हमको किसी वजह की ज़रूरत नहीं है अमीर अहले सुन्नत जहाँ भी हमारा रजा है वजह है बस यही वजह है जहाँ रजा है वहाँ मजा है अल्लाह अल्लाह जहाँ रजा जहाँ जिक्र रजा नहीं वहाँ मजा नहीं तो करवा दे मजा आइए देखिए डरबन का वो इज्तिमा दिखा दो हमें हमारे आला हजरत इज गुड हमारी
आला हजरत के अकायद में भी पैरवी और अमाल में भी पैरवी दोनों। वी फॉलो आला हजरत इन अकायद एंड वी फॉलो आला हजरत इन प्रैक्टिसेस एज वेल। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। इंशाल्लाह हम तो आला हजरत के सदके जन्नत पाएंगे। पीछे पीछे आला हजरत के आला हजरत गोसपा के पीछे होंगे, गोसपा सरकार के पीछे, हम आला हजरत के पीछे। तेरा करम है जाते बारी अत्तारी हूँ अत्तारी, तेरा करम है जाते बारी अत्तारी हूँ अत्तारी। निस्बत क्या है प्यारी प्यारी, निस्बत क्या है प्यारी प्यारी, अत्तारी हूँ अत्तारी से पाक का, मैं हूँ जिया ही मेरा सभी हूँ सग हूँ वो से पाक का। कादरी में कादरी, कादरी में कादरी, अतारी हूँ अतारी के आला हजरत सलामत रहे। मसला के आला हजरत सलामत रहे। मसला के आला हजरत सलामत रहे। फैजान रजा जी। गुलाम रसूल भाई बहुत देर से आपके सवाल को मौका नहीं मिला। जी पहले कुछ आप सवाल कर लीजिए, फिर इंशाल्लाह कुछ बंदी चैनल के नाज़रीन के सवाल लेते हैं। हमारे हमीद साहब का इंग्लिश ट्रांसलेशन बाकी है, इंग्लिश ट्रांसलेशन लेते हैं। अच्छा, वो जो ड्रेसिंग से उन अंदाज से अतवार से बात शख्सियात लग रही थी, मजहबी शख्सियात लग रही थी, तो अमीर अहले सुन्नत और मजहबी शख्सियात का ताल्लुक इनका कुछ तो, यानी अमीर अहले सुन्नत का जो उलमा के साथ जो किरदार है वो तो माशाअल्लाह, यानी उस पर कुछ कमेंट्स तो हमने सुनने को मिली हैं, लेकिन आपका आंखों देखा जो हाल है और दूसरी तरफ से जो अहवाल है वो भी तो शेयर करें हमसे। देखिए जो शख्सियात जिससे आप कहते हैं, अव्वल तो ये कि जो जिसने मुलाकात की वो शख्सियत बन ही गया। अल्लाह अल्लाह, आज हमें कोई मिलता है कि यार वो कहता है कि मैंने आला हज़रत को देखा है। क्या बात है, मदीना मदीना, जबरदस्त जबरदस्त माशाल्लाह। तो जो देखा और जो मिला है ना, वो शख्सियत बनी ही हुआ है। वो अब इस नेमत की कदर करे, अल्लाह हमें तौफीक नसीब फरमाए। बात है अगर जो उमूमन उलमा मशाइख और इस तरह के जो जी जी हमारे इस्लामी भाई कहलाते हैं, उनकी अपनी महसूसात और फीलिंग्स थी, क्योंकि वो अमीर सुन्नत के साथ बहुत कुछ बातें शेयर करना चाहते थे। इन्हें अच्छा, मौका मिला। अच्छा, जो डेफिनेटली ऑफ द रिकॉर्ड है। अच्छा अच्छा अच्छा, ठीक है, डेफिनेटली वो बातें ऑफ द रिकॉर्ड है। जी जी, और ऑफ द रिकॉर्ड भी काफ़ी बातें हुई। सही है, मुलाकातों सही के बाद। हाँ, जो उलमा के मशवरे होते हैं मजहबी और बहुत सारे सवाल जवाब हुए।
اور امیل سنت نے اس کے جوابات بھی دیے, کچھ انہوں نے تجاویز و مشورے دیے, اس کے مطابق امیل اس کے متعلق امیل سنت نے اپنے تجربات اور اپنی ان کو جو مدنی پھول تھے وہ بیان کیے. ٹھیک ہے, وہ ایک اپنی جگہ پر تھا. پھر ان کا جس والیانہ انداز سے امیل سنت کا ملنا تھا, اللہ بعد اتنے قداور بزرگ قسم کے علماء علماء اور اہل علم حضرات تھے کہ اور سجادہ نشین گدی نشین اللہ اس طرح کے جو لوگ جن کو پتہ چلتا رہا کہ امیل سنت ہیں, تو وہ پہلے سے دیکھیں یہ ایک بہت پلس تھا جی جی کہ امیل سنت کے پاس یہ جو پتہ چلا کہ امیل سنت کے فلاں جگہ پر آپ کی رہائش ہے یا ترکیب ہے, تو یہ شام کو پہنچ جاتے تھے وہاں پر. اچھا, پہنچتے تھے, بیٹھتے تھے, پھر بعض اوقات ان کے ساتھ افطار ہوتی تھی, پھر ان کے ساتھ کھانے کی ترکیب ہوتی تھی. تو یہ ایک بہت خوبصورت مجھے ایک انداز لگا کہ امیر علیہ سنت جیسی ایک شخصیت جب ایک ملک میں گئی ہے تو اس ملک کے ایک اہم ترین لوگوں نے بھی اس کو اس انداز سے لیا کہ انہوں نے جا کر باقاعدہ کہ ان کا خیر مقدم والا انداز تھا. سبحان اللہ, یہ ایک بہت اچھی بات سامنے آئی. یہ ماشاء اللہ غالباً یہ بھی ساؤتھ افریقہ ہی کے اسلام بھائی لگتے ہیں. ماشاء اللہ, مرحبا, اہلن, ماشاء اللہ. تو یو یس آئی ایم واچنگ یو. ماشاء اللہ, یو آر واچنگ. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی. تو یہ جیسے ابھی آپ نے ڈربن کی ملاقات دیکھی, ڈربن ڈربن وغیرہ کی ملاقات دیکھی, تو یہ بھی کیا ہم پہنچے ہیں, پہنچنے کے بعد پتہ چلا کہ جناب ہم ڈربن میں. ٹھیک, اور پوزیشن آپ کے سامنے تھی, یعنی جو ایک کیفیت جو لوگوں کی جو نظر آئی تھی, پھر جس طرح امیر علیہ سنت کا انداز تھا رسول بھائی, ان کی یہ کیفیت تھی کہ ہمیں وقت دیں, ہم ساؤتھ افریقہ کے سب سے بڑے میدان میں امیر سنت کا اجتماع کرنا چاہ رہے ہیں. اللہ اللہ, اور ہم وہ بھر دیں گے. سبحان اللہ, سبحان اللہ. ہم نے ان کو موقع نہیں دیا, موقع نہیں دیا. کیسے موقع دیں, ہمارا موقع نہیں تھا کہ ہم ان کو موقع دیں. صحیح صحیح, ہم نے یہ ضرور عرض کیا کہ یہ بات ہمارے ذہن میں, دیکھیں ہو سکتا ہے کبھی بھی آپ کو آزمایا جا سکتا ہے. اللہ اللہ اللہ, کیا کریں گے. یہ میرا خیال ہے ہمارے اتر پہ پہنچیں گے ساؤتھ افریقہ تو یہ کچھ کریں گے مزید, ورنہ ساؤتھ افریقہ والے کر ہی رہے ہیں اللہ کی رحمت. نہیں, یہ تو جو واقعی ان کا جو ایک بہت پیارا امیڈیٹ جو ان کا جو پبلکلی رسپانس آیا نا, یہ نو ڈاؤٹ کہ یہ ایک بالکل ان کو ان کے پاس شروع ان کے ایون کہ ان کو یہ بھی نہیں پتا تھا کہ صبح کیا کرنا ہے, ان کو یہ نہیں پتا تھا کہ دوپہر کو کیا ہونا ہے, ان کو یہ نہیں پتا تھا رات کو کیا ہونا ہے. جیسے جیسے موومنٹ آتی تھی ہم ان کے سامنے ایک نیا ونڈو کھولتے تھے, جیسے موومنٹ آئی ان کے پاس نیا ونڈو کھولتے تھے. ہم اس انداز سے لے کر چل رہے تھے, اور یہ مطلب یہ پورا جو آپ سلسلہ دیکھ رہے ہیں نا, یہ شیڈول نہیں تھا, یہ کوئی پیشگی جدول نہیں تھا. پیشگی جدول ہو تو پھر آپ کس ایئرپورٹ پہ بابا کو لینڈ کراؤ گے یار. یہ واقعی ایک ان کی وہ یہ ساؤتھ افریقہ والوں کی کارکردگی تھی کہ انہوں نے بہت, کیونکہ ان کے لیے بھی ایک نئی ایک عجیب چیز تھی نا کہ یار یہ ہوا ہے خود رہنا ہے. اب آپ تاثرات دیکھیے قوم کے, صحیح, اگر اب یہ بغیر ملے پاپا نکل جاتے ہیں ان کی حالت کیا ہوتی ہے. صحیح, some of the views are very passionate and profound, mashallah taala, the kaifiyat alhamdulillah. Madina Madina Amiri sahab agar line par hai hamare sath to kuch irshad farmaiye. Ji haji sahab, aap kya farmate huzur, masjid kuch mawad jama kiya aapne? آپ ہی تو تھے حضور علماء مشائخ جب ملاقات کر رہے تھے. الحمدللہ عزوجل علماء اور مشائخ کے جذبات بھی ایسے ہی تھے جیسے تمام عاشقان رسول کے تھے, اور مجھے کئی سارے علماء اکرام نے فون کر کے پوچھا کہ یہ آپ لوگوں نے کیسے کر لیا کہ حضرت کو لے آئے. تو پھر میں کہتا تھا کہ وہ ہمارا کمال نہیں ہے, حضرت نے کرم فرمایا تشریف لے آئے ہیں, اور دنیا بھر میں ان کے
खादिमीन चाहने वाले मोहब्बत करने वाले मौजूद हैं, जहां बापा चाहें तशरीफ ले जाएं। और फिर यह है कि एक बहुत सीनियर आलिम दीन हजरत मौलाना अब्दुल मजीद नूरी दामत बरकातहुम अल-कुदसिया, जो कि हजूर मुजाहिद मिल्लत के मुरीद हैं, और उनके घुटनों में कुछ मसाइल थे, वो यानी नमाज बैठकर पढ़ते थे, और बापा के साथ नमाज पढ़ने का मौका मिला तो बापा ने पूछा कि आप ऐसा क्यों बैठ के पढ़ते हैं, तो उन्होंने अपना उज्र बयान किया। बापा ने दुआ की तो उसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह वो अब तक खड़े होकर पूरी नमाज पढ़ रहे हैं, रुकू सजदा सब कर रहे हैं, और अभी उनके साहबजादे जो कि आलिम हैं मौलाना तबरेज नूरी, उन्होंने मुझे बताया कि वो कहीं तशरीफ ले गए जहां पर बहुत सारे उलमा मौजूद थे, तो एक आलिम साहब उनके लिए कुर्सी ले आए, उनके पिछले हालात को जानते हुए कि ये कुर्सी पे बैठ के पढ़ेंगे, ज़ईफ हैं और उम्र रसीदा हैं, तो कुर्सी ले आए, तो उन्होंने कहा कि नहीं कुर्सी नहीं चाहिए, तो वो बड़े हैरान हुए कुर्सी क्यों नहीं चाहिए, फरमाया मेरे बापा का करम हो गया है, यही वाक्या था मुझे कुर्सी नहीं, ये नहीं है तो और था, और अल्लाह अल्लाह जहाज है उसमें जहाज है अब्दुल मजीद नूरी साहब की तो कैफियत जो है ना जी जी ये बयान से बाहर है। हमीदी साहब एक जी, तो जी, खुद बहुत बड़े आलिम और बुजुर्ग हैं हमारे, इनका जो अंदाज था ना अमीर सुन्नत के साथ जी जी। और इन्होंने जो दावत इस्लामी और अमीर सुन्नत के मुताबिक जो कलिमात बयान की मतलब मैंने कम ही लोगों से ऐसे कलीमा सुने okay. और जिस अंदाज से ये रहते थे जी जी वाकई ये एक बहुत ही ज्यादा मुतासिर करने वाला इनका अंदाज था, और दावत इस्लामी से वो अंदाज इनका मोहब्बत का के बयान से बाहर है। ये उम्मीद है कि ये खुद भी रमजान मुबारक में इत्तकाफ के लिए आ रहे हैं 30 रोजा। अरे क्या कहने, अपने बेटे को कुछ कुछ फरमाते हैं, मेरी अपनी औलाद सारी मैं मुझ समेत मेरी सारी औलाद दावत इस्लामी के लिए आ रहे हैं इंशाल्लाह। उम्मीद है रमजान इंशाल्लाह। 313 का अदब है हमीदी साहब, क्या करना है साउथ अफ्रीका वालों का? इंशाल्लाह हाजी साहब कोशिशें बिल्कुल जारी हैं, और इंशाल्लाह अज़्ज़ा वजल बापा की आंखों को ठंडक पहुंचाएंगे इस्लामी भाई, इंशाल्लाह सब मिलके कोशिश कर रहे हैं। आप भी मजीद याद दहानी करवा दीजिए। मैं जब से आया हूँ आपको याद होगा, मैं याद दहानी करवाता जा रहा हूँ इंशाल्लाह। ज्यादा याद दहानी होगी ज्यादा असर भी होगा इंशाल्लाह। तो मैं जब से हाजिर हुआ हूँ मेरा राबता डायरेक्टली इनडायरेक्टली साउथ अफ्रीका वालों से जारी है, ताकि अमीर अहले सुन्नत की बारगाह में की गई नियतें इरादे उस उनके जो जो उस वक्त के जो थमरात हैं उन्हें बाकी रखा जाए। अल्हम्दुलिल्लाह मेरा कारी सलीम साहब के साथ तकरीबन रबता है, साउथ अफ्रीका के हवाले से भी मेरा रबता जब से मेरी हाजिरी हुई है वो किसी न किसी हद तक मेरा रबता साउथ अफ्रीका में जारी और सारी है। आदाब अगर हम जो अमीर सुन्नत मखतूब के ज़रिए भी दिए ना वो आदाब की तरफ तवज्जो हो, जिम्मेदारान दो दर्स देने और सुनने की नियत कर लें इज्तिमात वगैरह के हवाले से, तो मदीना मदीना हो जाएगा इंशाअल्लाह ताला। बिलखुसूस जो इतिकाफ का 313 का हदफ भाई साहब अल्हम्दुलिल्लाह बापा करीम दामद बरकातुहु अलैह ने अता फरमाया और माशाल्लाह कंटिन्यू आप करवा रहे हैं, तो यकीनन जो तंजीमी हमारा सेटअप है उसके एतबार से यकीनन उन्होंने तंजीमी तकसीम भी की होगी ताकि वहाँ से लेना उसको प्रैक्टिकली आसान हो सके, और उम्मीद है कि इंशाल्लाह इसी के मुताबिक तरकीब यही है कि ये मुख्तलिफ शहरों के जदवल बनाएंगे जी जी जी, मुख्तलिफ शहरों में बयानात इज्तिमात की तरकीब होगी, वहाँ पर मोटिवेशन होगी, उनके नाम लिए जाएंगे, और अमीर सुन्नत ने बाकायदा मदनी फूल अता फरमाए थे कि कैसे तैयार किया जाए इत्तकाफ के लिए, तो ये वीज़ा प्रॉब्लम नहीं है साउथ अफ्रीका वालों को यहाँ आने का, इतना वीज़ा प्रॉब्लम नहीं है इंशाल्लाह ताला ये आ सकते हैं अल्लाह ताला की करोड़ों में। हाँ जिनको आना है ना यार, जिनको आना है ना हसन भाई, जिनको आना है ना ये हिंद से भी आ जाते हैं, जिनको आना है बांग्लादेश से भी आ जाते हैं, असल में बस वो थोड़ी बहुत कोशिश करनी पड़ती है, और इस तरह की मेंटली प्रिपरेशन के साथ साथ
थोड़ी बहुत फिजिकली और दीगर चीज़ों की प्रिपरेशन हो ना, अभी से करना तो रास्ता खुल जाए। हाँ अभी से करेंगे इंशाल्लाह, वो अभी से इसकी प्लानिंग करेगा, वो बिजनेस करता है वो भी अभी से प्लानिंग। तैयारी साउथ अफ्रीका वाले तैयारी मजबूत रखें, 313 का हदफ हमने एतकाफ का पूरा करना है और दो दर्स देने और सुनने का हदफ पूरा करना है। हमारी हर मस्जिद इलाके शहर के अंदर मदरसतुल मदीना बालिगान को पढ़ने पढ़ाने का सिलसिला हमने शुरू करना है और काबीनाओं से मदनी काफलों का जो हदफ दिया गया हमने उसको भी पूरा करने की कोशिश करनी है इंशाअल्लाह। गीबत के खिलाफ जंग जारी रहे, मस्जिद पर तहरीक जारी रहे, शैतान के खिलाफ जंग जारी रहेगी। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि। अमीदी साहब थोड़ा पुरजोश अंदाज में अगर इंग्लिश में बापा का मक्तूब पढ़ के सुनाए ना, वो नहीं आपका एक वो अंदाज। इंशाल्लाह आई विल ट्राई माय लेवल बेस्ट हाजी साहब इंशाल्लाह। ओके आई सगे मदीना मोहम्मद इलियास अत्तार कादरी रज़वी उफी अन्हु से सलाम टू द मुबल्लिग ऑफ दावत इस्लामी माय होस्ट एंड डियर मदनी सन अबू मुश्ताक हाजी मोहम्मद असलम फैजू खुशतरी सल्लमहुल कवी एंड टू ऑल साउथ अफ्रीकन रिस्पॉन्सिबल इस्लामिक ब्रदर्स ऑफ दावत इस्लामी रिमाइंडिंग यू ऑफ द ब्लड कवर्ड blessed slippers of Sayyidul Muballighin, the beloved and blessed Prophet sallallahu alaihi wa sallam, who was stoned and injured at Taif for the preaching of Islam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillahi ala kulli hal. Alhamdulillah azza wa jal, with good intentions, I had the privilege of paying short visit to some areas of South Africa, for example, Lodium, Pretoria, Johannesburg, and Sufi Nagar, Durban. My traveling schedule was from 23rd Jamadil Ukhra to 1st Rajabul Murajab, 1435 after Hijrah, in accordance with 22nd till 29th April 2014. Inshallah Azza wa Jal, I will not forget hospitality and services of South African Islamic brothers. May Allah Azza wa Jal grant all of you an abode with your families in Jannatul Firdaus without accountability. Ameen. The Madani Mashwara of Lodium was very wonderful. Despite the fact that there was less than a day's time for preparation, the tremendous Madani Muzakira held at Fazane Medina, Johannesburg was very amazing. Alhamdulillah Azza wa Jal, there were a great number of attendees and atmosphere was also very touching. The Ijtima of Sufi Nagar, Durban, the meeting with Islamic brothers, the Sahris and Iftaris were all very wonderful. A large number of love of Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam gathered there instantly, which in my positive opinion is the fruit of the hard work you have done, arousing religious enthusiasm amongst Muslims. MashaAllah Azza wa Jal, obviously it is natural that when any muballigh, a preacher or Madani kafila comes from any foreign country, religious favors is seen amongst Islamic brothers. On such occasion, the most successful, responsible Islamic brother is the one who takes full and long-lasting religious advantage of this temporary religious favor. Therefore, it is my most humble Madani request to all responsible Islamic brothers to promote the 12 Madani activities of Dawat-e-Islami. Particularly, try your level best to multiply the numbers of attendees of the weekly Sunnah-inspired Ijtima, Madrasatul Madina for adults, the traveling of Madani Kafilas, the performers
the performers of Madani Inamat and those giving dars from Faizan-e-Sunnat. Also mail me the good news, the increase in the number of attendees. Pleasing my heart, remember you have to meet the target of bringing 313 devotees of Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam to Faizan-e-Madina, the global Madani Markaz, Babul Madina, Karachi, for the 30 days itikaf being held in the holy month of Ramadan, 1435 after Hijrah. How fine it will be if Islamic brothers from the same forthcoming itikaf travel with 12-day Madani Kafilas and attend 63-day Madani Tarbiyati course. Alhamdulillah Azza wa Jal, I have a deep, strong desire to see the orchard of Sunnah flourishing in South Africa. To tell the truth, I am waiting even now for all of you to come. Ya Allah, do not deprive me of seeing South African lovers of Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. May Allah Azza wa Jal choose me and all of you for serving Islam and forgive us without accountability. Ameen bijahin nabil ameen sallallahu alaihi wa sallam. Alas, the fast approaching death. All muballigheen and muballighat should keep it in mind that you have to perform madani work only gently and kindly. If you get strict and harsh and rebuke anyone angrily, no matter you do so even for the madani work, this will cause obstructions in your way. Harsh treatment hurts the feelings of others, opening the doors of sins. Therefore, adopt humility and you will earn respect and honor, inshallah azza wa jal. If you assume yourself to be important, perhaps you will lose even what you have. Try to learn how to treat people lovingly. You will also gain love from them. Keep offering salah regularly under any circumstances. If possible, make individual effort. Sallu ala al-habib. Sallallahu ta'ala ala Muhammad. Mithe mithe aur pyare pyare Islami bhaiyo, wo net problem ki wajah se ghaliban hum pura maktub English mein nahi sun sake. Albatta Ameer Ahle Sunnat ki jo tamannaye South Africa ke Islami bhaiyon ke liye humne suni hai, ye tamannaye sari duniya bhar ke Islami bhaiyon ke liye hame milni chahiye aur honi chahiye. और हम सबको दावत इस्लामी के मदनी कामों को आगे से आगे बढ़ाने की कोशिश करते ही रहना चाहिए. क्या ही बेहतर होगा हम अमीर सुन्नत के मनाजिर जो वीडियोस हैं वो को दिखाना शुरू करें. आइए आगे के मनाजिर देख, आप साथ रहिएगा, आइए आगे के मनाजिर देखते हैं. Hey,
बड़े रिक्कत अंगेज रिक्कत अमेज मनाजिर थे मुलाकात के दौरान, और वाकई इस्लामी भाइयों पर बहुत कैफियत आ रही थी। और काफ़ी देर तक ये सिलसिला हमारा चलता रहा। उसके बाद फिर हमारी डरबन रवानगी थी, डरबन और मनाजिर डरबन के इज्तिमा के तो आपको दिखा दिए। इससे पहले के मजीद आपके सवाल लूँ और मजीद हम थोड़े से मनाजिर दिखा दें ताकि हमारे चैनल के नाजरीन मजीद मनाजिर देखें बापा के सफर के। आइए देखते हैं। न छोटे हाथ से दामन कभी अतार का या रब बना दे बावफा दो वास्ता सरकार का या रब। न छोटे हाथ से दामन कभी अतार का या रब बना दे बावफा दो वास्ता सरकार का या रब। अभी अमीर अहले सुन्नत के साथ चल सूफी नगर डरबन जो शहर है उसकी हाजिरी की सआदत हासिल हो रही है, तो चल मदीना भी होंगे इंशाअल्लाह। अभी हम इंशाअल्लाह सूफी नगर यानी जिसको डरबन बोलते हैं वहाँ रवाना हो रहे हैं। जो कुछ भी है मगर ये है तेरे अतार का या रब। जो कुछ भी है मगर ये है तेरे अतार का या रब। न छूटे हाथ से दामन न छूटे हाथ से दामन न छूटे हाथ से दामन अपने पद डरबन पहुंच गए सूफी नगर भी। सूफी नगर क्या इसमें हिकमत क्या क्यों कहते जैसे हम इस्लामाबाद को सदाराबाद कहते हैं। सदाराबाद क्यों कहते हैं? सदाराबाद इसलिए कहते हैं कि वहाँ मोती से आजम पाकिस्तान
सरदार अहमद खान अल रहमत अल हनान का मजार शरीफ है, इनसे वो शहर में उनकी बरकतें हैं। तो इसी तरह गुलाम मोहम्मद सूफी, गुलाम मोहम्मद साहब थे सूफी साहब थे, ये डरबन में इनकी एक इनका मजार शरीफ भी है और इनका एक अपना बहुत बड़ा मकाम और काम था। ये जब अमीर सुन्नत का इनकी मजार शरीफ का मंजर दिखाएंगे तो समझ में आ जाएगी कि इसको सूफी नगर क्यों कहते हैं। अच्छा ऐसा एक अंडरस्टैंडिंग ये भी है, इस पर भी थोड़ा कलाम फरमा दी। देखिए अल्लाह वाले जो होते हैं ना, जो नेक लोग होते हैं, वो हम जैसे आम लोगों की तवज्जो भी इस तरह से हिकमत अमली से फेर देते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर डरबन कहा जाए तो अब हम जैसे दुनियादारों के जहनों में वो कुछ जो तासुर कायम होता है, जहनी जो कैफियत बनेगी, वो उसमें ज़ाहिर रूहानियत कितनी होगी या जो है नेकी की तरफ रुझान जाने का कितना हुआ होगा। लेकिन अगर सूफी नगर कहा जाएगा तो जहन मुंतकिल कहीं और होता है। बेसिकली डरबन शहर जो है ना, ये सूफी नगर हमारे जो वहाँ जो सुन्नी मुसलमान है जी जी जी, इनमें डरबन को सूफी नगर ज़्यादा इनमें पसंद भी किया जाता है। सुभानअल्लाह। अगर आप डरबन के बजाय कहें ना कि सूफी नगर में आया हूँ तो वहाँ के मुसलमानों को फरहत महसूस होती है, खुश होते हैं। सूफी नगर कहते हैं, बहुत मसाजिद इन्होंने तामीर की हैं सूफी साहब ने। अच्छा, और इनका एक बहुत उम्दा किरदार बिलखसूस डरबन शहर में नेकी की दावत और इस्लाम और दीन की खिदमत के हवाले से रहा है, जिसका इजहार अमीर सुन्नत ने भी अपने मदनी फूलों में। डरबन शहर में नेटवर्क पूरा जो वहाँ का प्रोविंस है ना, अच्छा इनकी माशाल्लाह प्रॉपर इनका नेटवर्क है। अल्लाह की रहमत से इन्होंने बहुत दीन खुदा की खिदमत की, मुख्तलिफ शहरों में जा जाकर वहाँ पर जो मुस्लिम कम्युनिटी माशाल्लाह आबाद है, इसमें सूफी साहब का बहुत बड़ा किरदार है। अच्छा, अल्हम्दुलिल्लाह। और कुल्लू नेटाल पूरा प्रोविंस है कि जहाँ पर माशाल्लाह इनकी नेकी की दावत की बरकत से बिला मुबालगा वहाँ की लोकल कम्युनिटी जो है वो अच्छे खासे लोग अल्हम्दुलिल्लाह दीन इस्लाम से वाबस्ता हैं, और वहाँ पर छोटी छोटी आबादियों में भी अल्हम्दुलिल्लाह मस्जिदें जो मिलती हैं, दीनी रुझान जो मिलता है, रगबत जो मिलती है, सूफी साहब रहमतुल्लाहि तआला की माशाल्लाह कोशिशों का नतीजा है। और अल्हम्दुलिल्लाह उसी मिशन को लेकर अमीर अहले सुन्नत दामत बरकातुहुल आलिया अल्हम्दुलिल्लाह फिर 12वीं के 12 चांद लग गए अल्हम्दुलिल्लाह। देयर इज वन इफ वी कैन से मदनी काफिला, he done much madani kafila throughout south africa in fact, and there is we can say a caravan which is there at this darbar of sufi sahab rahmatullah taala ali, with which he used to travel miles and miles and miles and even days being dawah of islam to the people, bringing people back to sunnah, establishing masajid and madaris as well. Mashallah, ye alhamdulillah main isko is karunga ki alhamdulillah madani kafile ki barkat se darbar south africa jane ka alhamdulillah saadat hasil hui, to ye faqat wahi nahi jahan jahan hazir hue और वहाँ पर औलिया कामिलीन रहमहुमुल्लाहुल मुबीन के मज़ारात शरीफा, ये एक्चुअली वही दावत इस्लामी की कंटिन्यूटी है। अल्लाह की रहमत से आज जो हम दुनिया देख रही है दावत इस्लामी अमीर अहले सुन्नत दामत बरकातुल आलिया का ये अंदाज़ और दुनिया भर में ये फलता फूलता काम, ये कोई नई चीज़ नहीं है। रब्बुल आलमीन अज़्ज़ वजल की रहमत से अल्हम्दुलिल्लाह रिसालत मआब साहिब लौलाक सल्लल्लाहु अलैहि वबारक वसल्लम के फैज़ान करम से सहाबा इकराम, फिर ताबईन, फिर तबा ताबईन, फिर आइमा मुज्तहिदीन, और फिर ये औलिया कामिलीन का जो सिलसिला चल पड़ा, ये तसलसुल अल्हम्दुलिल्लाह रब्बुल आलमीन। और अल्लाह की रहमत से ये फैज़ान औलिया ही जो अल्हम्दुलिल्लाह तसलसुल के साथ आज दावत इस्लामी है, और रब्बुल आलमीन इसको इन्हीं औलिया का सदका इस्तकामत बख्शे, इन्हीं औलिया के सदक़े से मज़ीद तरक्की और दवाम बख्शे, और हमारे आका अमीर अहले सुन्नत दामत बरकातुन आलिया को दराजी उम्र बिल खैर बिल सेहत अता फरमाए, और इनके फैज़ान से हमें इसी तरह इस्तफादा करने की तौफीक अता करे। तो अल्हम्दुलिल्लाह सूफी नगर में जो अमीर अहले सुन्नत दामत बरकातुन आलिया की तशरीफ़ आवरी है, चूँकि मैं वहाँ रहकर आया हूँ, मुझे इसका खूब अंदाज़ा है कि अल्हम्दुलिल्लाह एक मेरा दिल कहता है कि सूफी साहब रहमतुल्लाहि तआला अलैह की रूह मुबारक किस कदर, मतलब वो कहते हैं ना कि वो मदनी काफिलों में औलिया कराम के मज़ारात अल्हम्दुलिल्लाह जा बजा अल्हम्दुलिल्लाह। एक सूफी ने मेरी अल्हम्दुलिल्लाह हुस्न ज़न है अच्छा खासा कि अमीर अहले सुन्नत अज़ीम सूफ़ी, तो एक सूफ़ी ने दूसरे सूफ़ी की जो है वो मज़ार शरीफ पे हाज़िरी दी, तो वो क्या क्या उसमें भी तो लर्निंग के, सीखने के, तरबियत के, सूफी दामत आलिया ने आज के दौर में प्रोमोट किया। और ये आप खूब जानते हैं, मतलब सोशल सोसाइटी में आज सूफीज़म को जिस तरह से प्रोमोट होना चाहिए, सरकार अमीर अहले सुन्नत दामत बरकातुहुल आलिया ने इस बात को इस अंदाज से अल्हम्दुलिल्लाह प्रोमोट किया है, ये अपनी मिसाल आप अल्हम्दुलिल्लाह। जिस तसव्वुफ को जी साहिब अवारिफुल मारिफ ने लिखा, जिस तसव्वुफ को कशफुल महजूब में लिखा, और जिस तसव्वुफ को
رسالہ کشیریہ نے لکھا ماشاءاللہ اور جو تصوف میرے آقا اعلی حضرت امام حسین فتاوی رضویہ میں بیان کرتے ہیں الحمدللہ ان تمام تصوفوں کی چلتی پھرتی تصویر امیر اہل سنت کا تصوف ہے ماشاءاللہ الحمدللہ آخر کشف المحجوب کیوں لکھی گئی صحیح آخر عوارف المعارف کیوں لکھی گئی رسالہ کشیریہ کیوں لکھا گیا یہ خالص تصوف کی تھیوری نہیں تھی تصوف کو جس شکل میں تبدیل کر دیا گیا تھا اور شکل تصوف کی جو شکل تبدیل کی گئی تھی اور جو تصوف نہیں تھا اس کو تصوف بتایا جا رہا تھا اصل تصوف کیا ہے اصل صوفی کون ہوتا ہے اور تصوف کی تعریف کیا بنتی ہے اور اصل صوفی کو کیسا ہونا چاہیے اور جو صوفی غلط تھے ان کی غلط کی نشاندہی جو کی گئی وہ رسالہ کشیریہ لکھا گیا عوارف المعارف لکھی گئی اور کشف المحجوب یہ بالخصوص تین کتابوں کا نام اس عنوان کے لیے لیا جاتا ہے تاکہ تصوف کی اصل صورت امت کے سامنے آتی اور ان کی ساکھ اور جو ان کی کریڈیبلٹی ہے اس تصوف کی سمجھنے اور اس کو یعنی اصل تصوفین جو تھے یعنی جو صوفی تھے نہیں صوفی بنتے تھے اللہ اللہ ان کے رد کے لیے اور پھر وہ فتاوی رضویہ شریف کیونکہ فتاوی رضویہ شریف میں بھی جا بجا تصوف کے بہت سارے منتقل بکھرے ہوئے ہیں اور میرے اعلیٰ حضرت امام اہل سنت کمال درجے کے صوفی تھے اللہ اکبر مدینہ مدینہ یہ تصوف صوفی بھی تھے مفسر بھی تھے مفکر بھی تھے محدث بھی تھے الحمدللہ امام بھی تھے فقی بھی تھے کیا نہیں تھے میرے اعلیٰ حضرت اللہ کی رحمت ہے اور ان کا فیضان ہے میرا امیر سنت کی ذات کے اوپر تو یوں مطلب کہ ایسا ان کا ایک انداز رہا اور حقیقت یہ کہ حاضری کروا دیں بھائی صاحب اتنا آپ بھی جانتے ہیں دنیا بھر کا ماحول جی جی ان حالات میں جن حالات امیر سنت ساؤتھ افریقہ گئے نا اور جنہوں نے امیر سنت کو دیکھا ملے کھاتے ہوئے بیٹھتے ہوئے گفتگو کرتے ہوئے مدنی پھول میں جی جی یہ سمجھیے کہ ان کے سامنے ایک عمدہ اور ایک بہترین شکل آئی ہے ایک پیر کی صحیح ایک عالم کی صحیح اور ایک زبردست صوفی کی سبحان اللہ بے شک کہ یہ کس انداز سے یہ لے کر بیٹھے اور کس انداز سے لے کر چلیں میں کہہ رہا عرض کر رہا ہوں کہ جیسے حمیدی صاحب کہہ رہے تھے کہ قدم قدم پر کھاتے ہوئے پیتے ہوئے سوتے ہوئے اٹھتے ہوئے بیٹھتے ہوئے گاڑی میں بیٹھتے ہوئے جہاز میں بیٹھتے ہوئے ہر وقت ایک کردار کے ذریعے اور گفتار کے ذریعے ایون کہ خاموشی کے ذریعے یہ ایک نیکی کی دعوت اور تربیت کا سلسلہ جاری تھا جیسے کہ وہ تزکیت و نفس یہ پیر کی ایک خصوصیت ہوتی ہے کہ وہ تزکیہ فرماتا ہے اپنے مریدین کا یہ تزکیہ نفس جو ہے نا یہ لینے کی بات ہوتی ہے کہ کس طرح لیا جاتا اب یہ کہ جیسی زمین یہ ایک ابر رحمت کی طرح ساؤتھ افریقہ پر بادل آیا برس کر چلا گیا برسا جہاں برسا وہاں برسا جو بھیگا وہ بھیگا جہاں نہیں برسا وہاں دعا کرتے ہیں کہ وہاں یہ ابر رحمت پھر جا کر برسے اللہ تمنا تو یہی ہے میری تو واقعی دلی تمنا ہے ایک خواہش ہے تمنا ہے میں عرض کروں کہ اس روئے زمین پر باپا کا کوئی مرید و طالب ایسا نہ ہو جس نے باپا کی دست بوسی نہ کی ہو اللہ تبارک و تعالیٰ وہ لمحہ لائے وہ دین لائے وہ گھڑیاں لائے کہ اس روئے زمین پہ بسنے والا ہر مرید و طالب جو اس روئے زمین پر ہے وہ امیل سنت کی دست بوسی سے محروم نہ رہے حق مل لے ایک بار مل لے کہ میں نے اپنے پیر صاحب سے ملاقات کر لی میں نے اس عاشق اعلیٰ حضرت سے ملاقات کی الحمدللہ کیونکہ یہ گھڑیاں بہت قیمتی اور اہم ترین گھڑیاں ہوتی ہیں اللہ تعالیٰ ہم سب کو امیر علیہ سنت کی برکتوں سے مالا مال فرمائے اتار سے محبوب کی سنت کی لے خدمت اللہ اتار سے محبوب کی سنت کی لے خدمت ڈنکا یہ تیرے دین کا دنیا میں بجا دے ڈنکا یہ تیرے دین کا دنیا میں بجا دے آمین اب کچھ کالز لیتے ہیں اس کے بعد ہمارے پاس مزید ویڈیو تاثرات ہیں وہ بھی انشاءاللہ آپ کو دکھاتے ہیں صلی اللہ تعالی صلی اللہ
मोहम्मद आदिल रजा तारीख कैप टाउन साउथ अफ्रीका से अर्ज़ कर रहा हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ल इस वक्त कैप टाउन में दारुल उलूम प्रिटोरिया के हमारे जय्यद मुफ्तियाने किराम तलबा असातिज़ा किराम भी जमा होकर मदनी मुकालमा देख रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ल यहाँ के इस्लामी भाइयों की उलमाए किराम की बापा से मुलाकात के बाद इनके जोश व जज्बा जो है ये काबिल दीद है और यहाँ मदनी कामों में खातर खा इजाफा हुआ है और यहाँ के उलमाए किराम और मुफ्तियाने किराम बिलखसूस और तमाम ही इस्लामी भाई इस बात के मुतमन्नी है कि बापा दोबारा फिर साउथ अफ्रीका में कदम रंजा फरमाए और ताकि यहाँ मजीद इस्लामी भाइयों को मदनी कामों के हवाले से बापा की ज्यारत और जज्बा नसीब हो सके। अल्लाह तबारक व तआला हमें बापा के फैजान से मालामाल फरमाए। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अगर अभी तक उलमा मशाइख आपके साथ हैं, इन सब की बारगाह में मैं सलाम अर्ज करता हूँ। अल्लाह ताला इनका साया सलामत रखे। और केप टाउन के हमारे बाज़ उलमा माशाल्लाह आए थे, इनके तासुरात भी हैं, वो भी हम आपको दिखाएंगे। बहुत प्यार बहुत मोहब्बत का इजहार किया, अल्लाह ताला इनको खुश रखे। बड़ी दिल में जगह बनाई इन्होंने, बहुत प्यार मोहब्बत का अंदाज था इनका। मदीना मदीना था माशाल्लाह। आइए और सुनते हैं। My name is Mohammed Mushtaq Attari Khizu from South Africa in Pretoria. Baba Jan and Granny Shura, we are missing you in South Africa. I learned from my Baba Jan, Kufli Medina, of the eyes when I walked and looked down at my toes. Jazakallah. MashaAllah. Ye mujhe aisa laga hai shayad ye Mushtaq. Haan Mushtaq bhai. Ibn Aslam. शायद उनकी आवाज़ है। मरहबा मरहबा माशाल्लाह। अल्लाह नजरे बस से बचा। आमीन। नेक्स्ट प्लीज। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अब्दुल मजीद नूरी डरबन साउथ अफ्रीका से बोल रहा हूँ। हजारों साल नरगिस अपनी बेनूरी पे रोती है, हजारों साल नरगिस अपनी बेनूरी पे रोती है, बड़ी मुश्किल से होता है चमन में दीद अगर पैदा। हजरत शेख शुयूख शेख तरीकत अमीर अहले सुन्नत हजरत अल्लामा मोहम्मद इलियास अख्तार अल कादरी दामत बरकातुल कुदसिया की डरबन साउथ अफ्रीका अचानक तशरीफ आवरी एक हसीन रूहानी ईमानी इरफानी ख्वाब था जिसने दिलों में ईमानी धड़कनों को तेज कर दिया है। हर वो शख्स जिसने अमीर अहले सुन्नत की अचानक ज्यारत की और उनके फैज बेकरा से चंद लम्हों में शहादत दारैन हासिल की, अब भी हैरान है कि हुजूर की अचानक साउथ अफ्रीका तशरीफ आवरी एक हसीन ख्वाब था या हकीकत। इस मुख्तसर से वक्त में कसीर तादाद में लोग बैत से मुशर्रफ होकर दाखिले सिलसिला हुए और बेशुमार लोग कायम होकर राह रास्त पर आए। हम अपने रब करीम के शुक्रगुजार हैं कि जिसने जिंदगी में ये अनमोल और हसीन मौका हमें अता फरमाया। दावत इस्लामी की धूम अमूमन सारी दुनिया में यूँ तो मची हुई है मगर खास कर दावत इस्लामी ने अहले साउथ अफ्रीका को बेहद मुतासर किया है। लिहाजा दावत इस्लामी के उत्साह और चाहने वालों में हर पल हर लम्हा यहाँ इजाफा हो रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह ये बड़ी खुशी की बात है। हजरत अमीर अहले सुन्नत की तशरीफ आवरी और उनका दीदार सब तो हम हैरान हैं। वाकई अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत और बहुत बड़ा उसका करम हम पर हुआ, फजल हुआ कि अचानक उसने हमें ये सआदत अता फरमाई कि हमने अमीर अहले सुन्नत को इन जागती आंखों से उनका दीदार किया। हमारी दुआ है कि मौलाए करीम हमारे अमीर अहले सुन्नत को उम्र इकबाल में बरकत अता फरमाए और हर वो शख्स जो दावत इस्लामी से मुतालिक है रब तबारक ताला उसे सआदत दारैन अता फरमाए। आमीन। दुआ है कि अल्लाह ताला फिर से ऐसा मौका अता फरमाए कि हम अमीर अहले सुन्नत की ज़ियारत से अपने आप को मुशर्रफ करें और दावत इस्लामी की धूम उनके देखने के बाद एक जोश पैदा होता है और ऐसा लगता है कि हम दावत इस्लामी की खिदमत करते करते ही हम दम तोड़ दें और दावत इस्लामी की खिदमत अल्लाह ताला हमसे इतनी ले लें। बहरहाल ये चंद बातें हैं और ये बातें करते हुए जज्बात से इस कदर जज्बाती तबीयत हो गई है कि अल्फाज नहीं निकल रहे कि हम अपनी खुशी का इजहार किन अल्फाज में अदा करें। बहरहाल अल्लाह ताला दावत इस्लामी को अल्लाह ताला दवामी हैसियत अता फरमाए और इसको तरक्की अता फरमाए।
शुक्रिया, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। डरबन के ये हमारे वही अब्दुल मजीद नूरी साहब मुद्दाज़िलुल आली, जिनका अभी हमीदी साहब ने जिक्र किया, हाफिज़े मिल्लत रहमत मुजाहिद मिल्लत रहमतुल्लाह ताला अलैह के ये मुरीद और खलीफा भी हैं, और माशाल्लाह बहुत प्यारी शख्सियत हैं। और साउथ अफ्रीका में गालिबन शाह मैं कह सकता हूँ कि जो बड़े उलमा हैं जी अल्हम्दुलिल्लाह, इनमें ये सर फहरिस्त हैं और इनकी बड़ी इज्जत है जी। हिंद से ताल्लुक़ रखने वाले बड़े उलमा में इनका शुमार होता है, और माशाल्लाह उलमा में भी इनका अपना एक मकाम है, मकाम उलमा में भी इनका अपना एक मकाम है। मुझे अल्हम्दुलिल्लाह खिदमत का शर्फ हासिल हुआ इनका। और ये वही है जो बैठे बैठे नमाज पढ़ते थे और आप खड़े खड़े नमाज पढ़ते हैं। माशाल्लाह मरहबा, सब करोड़ मरहबा। सुन्नत की खिदमत या रसूल अल्लाह, करे दिन रात बस सुन्नत की खिदमत या रसूल अल्लाह। इससे पहले कि आपको मज़ीद तासुरा सुनाऊं और दिखाऊं और सवालात लूं, मेरी हमारे मदनी चैनल वालों से मदनी इल्तिजा है कि डरबन के जितने मनाजिर हैं इनको एक सुकून के साथ चला दें। मरहबा मरहबा। अत्तारियों की मंजिल रोशन है इसे देख लो, अत्तारियों की मंजिल रोशन है इसे देख लो, रोशन है इनसे देख लो, काफिला सालार है अतार है अतार है, वो काफिला सालार है अतार है अतार है, बेखार वो गुलजार है अतार है अतार है, फूलों का वो अंबार है अतार है अतार है। साउथ अफ्रीका के मशहूर शेर डरबन दावत इस्लामी के मुबल्लिगीन के साथ हाजिरी हुई एक मशहूर बुजुर्ग हजरत गुलाम मोहम्मद उर्फ सूफी रहमतुल्लाह ताला अलैह के, इन्होंने यहाँ तशरीफ लाकर इस्लाम की तबलीग की और आपकी काविशों से बेशुमार कुफार मुशर्रफ ब इस्लाम हुए, और इनके कदमों की बरकत से डरबन में इस्लाम का बोलबाला हुआ और काफी मुसलमान हुए, और अब अल्हम्दुलिल्लाह उनकी नस्लें चल रही हैं। काफी मसाजिद की तामीरात भी इन्होंने की है जो अल्हम्दुलिल्लाह इनके लिए सवाब जारिया इंशाअल्लाह, अल्लाह ताला इनकी बरकतें हमको नसीब फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी खुश नसीबी है कि आज हम हजरत के कदमों में हाजिर हुए, कदम शरीफ से आए। तरीका यही है कि जब भी बुजुर्गों की बारगाह में हाजिरी हो तो कदमों की तरफ से फुट फुट की तरफ से दाखिल हो और फेस की तरफ आकर सलाम अर्ज करें चेहरे की तरफ। अल्लाह ताला इनके सदके हमें भी यहाँ नेकी की दावत आम करने की सआदत बख्शे, और इनके साथ इनकी शफीक वालिदा भी आराम फरमाए माशाअल्लाह, माँ बेटे दोनों साथ करीब करीब अल्हम्दुलिल्लाह। अव्वल आखिर तीन मरतबा दुरूद पाक, एक मरतबा सूरतुल फातिहा,
और 11 मर्तबा कुल हो अल्लाह शरीफ حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا اله الا الله شا اله الا الله لا اله الا الله محمد رسول الله يا رب المصطفى جل جلاله صلى الله تعالى عليه واله وسلم हम सब के गुनाहों को माफ़ फरमा, हमारी मग़फ़िरत फरमा। या अल्लाह, हमने जो कुछ पढ़ा, हमारे पास जो कुछ टूटी फूटी नेकियां हैं, हमारे अमल के लायक नहीं बल्कि अपने कर्म के शाया निशान, इसका अजर अता फरमा, इसका सवाब अपने प्यारे हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की खिदमत में हमारी तरफ से नजर फरमा, खुसूसन बिलखुसूस इसका सवाब साहिब मजार हजरत सूफी गुलाम मोहम्मद साहब को पहुंचा, इनकी अम्मी जान को पहुंचा, तमाम उम्मत को इसका सवाब पहुंचा। इलाही आलमीन साहिब मजार और इनकी अम्मी जान के सदके में इलाही आलमीन हमें नेकी की दावत आम करने का जज्बा अता फरमा। इलाही आलमीन दरबन में खूब खूब नेकी की दावत की धूमें मच जाए, मदनी काफिलों की रेल पेल हो और हमारे दरबन के मुसलमान मदनी इनाम पर अमल करें, मुत्तकी परहेजगार बने, हकीकी मायने में आशिक रसूल बने, आशिक औलिया बने। अमल का हो जज्बा अता या इलाही, गुनाहों से मुझको बचाया। साहिब मजार की औलाद में से इनका नाम भी इनकी नस्बत से गुलाम मोहम्मद है, तो इनके पड़ पोते जिन्होंने ये मजार शरीफ का दरवाजा आधी रात को, के यहाँ तकरीबन रात के 3 बजे इस वक्त, तो इन्होंने बड़ा एहसान किया, इनको हाजिरी मिली, तो बीमार भी है, शिफाए कामिला आजिला नाफिया अता फरमा, इनको दराजिया उम्र बिल खैर अता फरमा, तमाम मुसलमान बीमारों पर रहमत की नजर फरमा, हम सबके जायज मुरादों पर रहमत की नजर फरमा। तुझसे रहमो करम की दुआ है या खुदा, तुझसे मेरी दुआ है। अल्लाह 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 मुर्शिदी तारा सैयदी तारा। नियतों के बगैर तो कोई के किसी काम का सवाब है ही नहीं, बल्कि इबादत मकसूदा जो होती है ना, वो तो नियत के बगैर दुरुस्त ही नहीं होती। कितनी रकातें पड़ी, नियत ही दिए क्या पढ़ रहा है, तो उसको तो कुछ मिलेगा नहीं। नमाज फर्ज थी, वो फर्ज भी अदा नहीं होगा। मुबाह काम, मुबाह किसको बोलते हैं, मुबाह वो काम जो जिसमें ना सवाब हो ना गुना, ये जायज है। सपोज करें कि अभी मैं पानी लूंगा पीऊंगा, ठीक है ना, तो ये मुबाह है पी लिया मैं, लेकिन इसका कयामत पर हिसाब देना पड़ेगा। और अगर मैं ये नियत कर लूं कि इस पानी के जरिए मैं इबादत पर कुव्वत हासिल करूंगा, अब ये पानी पीना जो है ये इबादत हो गया, अब कार्य सवाब हो गया और कयामत के दिन हिसाब नहीं होगा। अब ये नियत हम लोगों को याद रहती है, ये इल्म नियत एक बाकायदा इल्म है, और पहले इसका एहतमाम होता था, जो यानी कि उलमा जो थे वो इल्म नियत पढ़ाते थे और लोग इल्म नियत पढ़ते थे, अब इसका तसव्वुर भी नहीं है। आला हज़रत ने एक मिसाल दी है कि कोई गुजरा और उसने किसी को मिसाल के तौर पर 1000 रुपए दे दिए और चला गया, नियत कुछ भी नहीं, तो ना सवाब मिलेगा ना गुना। बार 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 अगर ये नियतें मुबल्लिगीन अगर बयान फरमाते रहेंगे ना, तो इंशाअल्लाह आदत पड़ेगी। मैं इतनी इबादतें कर रहा हूँ, नेकी के काम कर रहा हूँ, नियत ही नहीं करता तो सवाब तो नहीं मिलेगा। अगर इस नियत से आए थे कि हम अल्लाह के नेक बंदों से मिलेंगे, सालेहीन की जियारत करेंगे, उलमा की जियारत करेंगे, मदनी मशवरे में हम दीन का काम करने का अंदाज सीखेंगे, फिर आगे दीन का काम करेंगे, तो ये सब सवाब की नियतें। अगर खुदा ना खास्ता नहीं थी तो अब कर ले, सल्लू अलल हबीब कहकर दुरूद पढ़वाना बिदअत हसना जरूर है, कि ये नई चीज है ना, अच्छी बिदअत, अच्छी बिदअत में सवाब होता है।
जो जारी करे उसको इसका सवाब मिलता है, जो अमल करते हैं जब तक अमल करते हैं सबका सवाब भी उसको मिलता है, उनको भी मिलता है, दोनों के सवाब में कोई कमी भी नहीं आती, अल्लाह की रहमत है। अल्हम्दुलिल्लाह। हर तरफ नेकी की दावत आम हो, हर तरफ नेकी की दावत आम हो, नेक हो